السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا دوست دانش جاوید آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کے ہر دل عزیز پروگرام حالات میں۔ ہمارا آج کا موضوع ہے مسلمان بچے اور ان کے تعلیمی مسائل، اور اس موضوع پر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے مشہور ایجوکیشنسٹ اور ٹاٹا انسٹیٹیوٹ کے ڈپٹی ڈائریکٹر پروفیسر جناب شعبان صاحب ہیں۔ شعبان صاحب کا ہم استقبال کرتے ہیں، آپ کا استقبال ہے جناب۔ شکریہ۔ ناظرین، ہمارے ساتھ ہمارے دوسرے محترم گیسٹ ہیں زید خالد پٹیل صاحب، مشہور اسلامی اسپیکر ہیں اور ہمیں اسلامی نقطۂ نظر اور دنیاوی نقطۂ نظر ایک ساتھ بتاتے ہیں، اس پہ روشنی ڈالتے ہیں۔ آئیے ہم ان کا استقبال کریں۔ زید خالد صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اس کے بعد میں آتا ہوں اپنے بڑے محترم گیسٹ ڈاکٹر فاروق رحمان صاحب کی طرف۔ ڈاکٹر فاروق رحمان صاحب، آپ کا استقبال ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ڈاکٹر فاروق رحمان صاحب کوکن ٹوڈے میگزین کے اعزازی مدیر ہیں اور فاروق ہائی اسکول کے ایکٹنگ پرنسپل ہیں۔ بہت قریب سے ایجوکیشن اور ایجوکیشن کے مسائل کو آپ دیکھتے ہیں اور اس میں نظر رکھتے ہیں۔ آئیے ہم آج کی اپنی گفتگو کو شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے شعبان صاحب کے پاس چلتے ہیں۔ شعبان صاحب، میں جاننا یہ چاہتا ہوں کہ ہندوستان میں مسلم بچوں کی تعلیمی شرح کے کم ہونے کا سبب کیا ہے آپ کے نقطۂ نظر سے؟ اس کے کئی وجوہات ہیں، کچھ چیزیں بہت اوبیس ہیں، کافی ظاہر طور پہ ان کو دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک تو ہے کہ جو مسلم بچے جو اسکولوں تک پہنچ نہیں پاتے ہیں، اس میں سے ان کے پیرنٹس کی، ان کے فیملی کی غریبی ایک تو ہے ہی۔ اس کے ساتھ جب وہ اسکول میں جاتے ہیں تو جس طرح سے، کیونکہ وہ پبلک اسکولوں میں زیادہ تر جاتے ہیں، اور ان پبلک اسکولوں میں جو وہاں کے جو کنٹینٹس ہیں، جو وہاں کے سلیبس ہیں، ان سے کوپ کرنا، کیونکہ ان کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں رہتا ہے، ان سے کوپ کرنا، اور اس کے ساتھ جو ٹیچرس ہیں وہ بھی سرکاری ہوتے ہیں۔ اب اس سرکاری ٹیچر اور ان غریب بچوں کے بیچ میں جو ملاقات ہوتی ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور اس کی وجہ سے کافی کچھ ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے۔ اور دوسرا چیز یہ بھی ہے اس کے ساتھ جڑا ہوا کہ جو مڈ ڈے میل اسکیم وغیرہ ہیں، اگر ہم ان کو دیکھیں تو ان اسکولوں تک زیادہ تر پہنچ نہیں پاتی ہیں، یا اس اسکولوں میں اور دوسرے جو ایجوکیشن کو انٹرسٹنگ بناتے ہیں، جیسے ان کا پلے گراؤنڈ ہے یا ان کے ساتھ کوئی اور اس کے تفریح کے پروگرام ہیں، جو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی جس کو ہم کہتے ہیں، جو پبلک اسکولوں میں بچوں کو ملتی ہیں، ملنی چاہیے، وہ نہیں مل پا رہی ہے۔ اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بچے بھی ان انٹرسٹڈ ہو جاتے ہیں، یا تو وہ پیسیولی کنٹینیو کرتے ہیں، کیونکہ ماں باپ ان کو فورس کرتے ہیں، وہ کنٹینیو کرتے رہتے ہیں، الٹیمیٹلی آ کر کے سیکنڈری اسکول تک ڈراپ آؤٹ ہوتے ہیں، اور کچھ وہیں شہید ہو جاتے ہیں بےچارے جو باہر نکل آتے ہیں۔ یعنی اسکولوں میں بڑا خشک سا ماحول ہے، خشک سا ماحول ہے، سامان نہیں ہے۔ ہاں، دلچسپی کا، اینڈ پارٹیکولرلی یہ جس کو میں بتا رہا ہوں آپ کو، کچھ دن پہلے ہم نے گورنمنٹ آف مہاراشٹرا کی طرف سے ایک اردو اسکولوں کا سروے کیا ہے، تو قریب جو 4,900 اسکولس ہیں ان کو دیکھنے کے بعد یہ لگا کہ بہت کچھ کیا جا سکتا ہے، اور کچھ لوگ کر رہے ہیں۔ ان چیزوں پہ ہم لوگ ڈسکشن کر سکتے ہیں، جیسے کئی ایسے جو فلانتھراپک گروپ ہیں وہ آگے آ رہے ہیں، اور وہ ٹیکنالوجی اور انگلش ٹیچر اور اچھے ایسے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کا انتظام کر رہے ہیں اسکولوں میں، اور ان کی وجہ سے بچوں کی جو ایک طرح سے اٹینڈنس ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ تو اس طرح سے جو ڈراپ آؤٹ ہو رہا تھا وہ کہیں نہ کہیں بڑھ رہا ہے۔ کچھ جیسے ممبئی شہر میں ہی کچھ ڈونگری کے علاقے میں کچھ ایسے ایکسپریمنٹ چل رہے ہیں۔ پونے میں قریب میونسپل اسکولوں میں جو قریب 34 اسکول ہیں، اس میں سے 21 اسکول اڈاپٹ کیے گئے ہیں آجم کیمپس کی طرف سے، اس کا میں نے کچھ کیا اور پایا کہ کافی کچھ لوگ واپس آ رہے ہیں۔ تو کافی انٹرسٹنگ چیزیں بنائی جا سکتی ہیں، لیکن جو ایک خشکی کا ماحول ہے، جو ایک طریقے سے ڈرائینس ہے ایجوکیشن میں، پبلک انسٹیٹیوشنس میں، اور جہاں پہ غریب بچے جاتے ہیں، ان کو کہیں نہ کہیں ہمیں ریزالو کرنے کی ضرورت ہے اور ان کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے۔ اور اگر یہ فلانتھراپک گروپ ان سے جڑتے ہیں تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، اگر ہم شعبان صاحب کی بات کو غور سے سنیں اور انالائز کریں تو تین باتیں بڑی میجر سامنے نکل گیا۔ نمبر ایک، گھر سے اسکول تک کا سفر، مسلم بچوں کے لیے گھر سے اسکول تک کا سفر، یعنی ایڈمیشن کا سفر۔ بچے جب اس ایج کو پہنچتے ہیں کہ انہیں اسکول میں پڑھایا جائے، اسکول میں ایڈمیشن دلایا جائے، تو ہمیں شعبان بھائی نے بتایا کہ وہ شرح کم ہے، مسلمان بچے دوسری قوموں کے مقابلے کم وہاں تک پہنچ پاتے ہیں۔ دوسری وجہ بتائی، آتے اس کی وجوہات ڈسکس کریں گے پہلے۔ اور دوسرا پوائنٹ جو نکل گیا ہے وہ یہ نکل گیا ہے کہ ٹیچر سرکاری ہے، یہ بہت خوبصورت اور اچھی بات مجھے لگی کہی، اسے ہم ڈسکس کریں گے ڈیٹیل میں۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ماحول بہت ڈرائی ہے ایز کمپیریٹو ٹو پبلک اسکولس یا دوسرے جو غیر سرکاری اسکول ہیں، وہاں جو ایک دلچسپی کا سامان ہوتا ہے، یا جو یہ کہیے کہ ایک ٹریننگ دینے کا جو دلچسپ طریقہ ہے، وہ شاید سرکاری اسکولوں میں نہیں ہے۔
हम उस पर बाद में आएंगे, पहले हम आते हैं ये पहले पॉइंट पे कि घर से स्कूल तक का जो बच्चों का ये सफर है, पहली बार स्कूल जाने का सफर, हम सब ने देखा होता, बीइंग चिल्ड्रन हम भी गए और बीइंग फादर्स हम भी अपने बच्चों को भेजते हैं, तो वो कौन सी मुश्किलात हमारे मुसलमान बच्चों को और बच्चियों को अमूमन आती हैं जो उन्हें स्कूल तक पहुँचने ही नहीं देती? बाकी मसाइल बाद में डिस्कस करेंगे, बड़ा अहम मसला है ये कि हमारे बच्चे स्कूल तक पहुँच क्यों नहीं पाते, एक बड़ी तादाद क्यों पहुँच नहीं पाती? क्या उसके लिए सिर्फ माशिया जिम्मेदार है, या उसके लिए माहौल जिम्मेदार है, या उसके लिए माँ बाप का कम पढ़ा लिखा होना जिम्मेदार है, या माँ बाप का तालीम की अहमियत को न समझना जिम्मेदार है? क्या चीज़ इस पर आप समझते हैं कि जिम्मेदारी? श्यावन भाई की बात को मैं आगे बढ़ाते हुए कहूँगा कि सिर्फ गरीबी नहीं बल्कि वालिदैन की जहालत भी इसकी जिम्मेदार है, और मैं समझता हूँ कि ये एक ही सिक्के के दो रुख हैं, गरीबी और जहालत। और जहाँ गरीबी होती है और जहाँ जहालत होती है, वहाँ बेरोज़गारी होती है। बेरोज़गारी होने की वजह से जराइम की शराब बढ़ती है, नशे की आदतें बढ़ती हैं। मैं तो ये कि गुर्बत और जहालत की वजह से हमारे बच्चे स्कूल तक पहुंच नहीं पा रहे। गुर्बत और जहालत, जहालत ये दोनों एक सिक्के के दो रुख हैं। अब यहाँ और भी अहम बात यह है कि गुर्बत पहले भी थी। हम बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनते हैं, हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर लाल बहादुर शास्त्री जी किताबें सर पर रखे और नदी थी कोई, वो तैर के स्कूल जाया करते थे, या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, बहुत सारी मिसालें हैं। हम अपने स्कूलों में, कॉलेज, हम अपने बचपन में सुनते आए कि फलां साहब जो थे वो आज इतने बड़े डिप्टी डायरेक्टर हैं, लेकिन लैंप पोस्ट के नीचे बैठ के पढ़ा करते थे। अगर गरीबी एजुकेशन के मामले में 100% रुकावट होती तो ये गुर्बत से लोग नहीं, अब्राहम लिंकन जैसे लोग दुनिया को ना मिलते। ये सबसे बड़ी मिसाल हम बाहर से उठा के ले आते हैं, अब्राहम लिंकन जैसे लोग दुनिया को ना मिलते। तो अब रही बात जहालत की, जहालत में भी हमने ये देखा कि बड़े बड़े कम पढ़े लिखे माँ बाप, मैं खुद तजुर्बा करता हूँ कि ऑटो ड्राइवर है, कोई मजदूर है, कोई कुछ है, लेकिन बच्चों की तालीम को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है और बच्चों को स्कूल भी भेज रहे हैं और बच्चों के लिए कमा भी रहे हैं दिन रात, माँ भी जा रही हैं, फिर क्या परेशानी है? अगर कुछ चीज़ों को मैं फारूक भाई की बात को आगे बढ़ा, प्लीज़ प्लीज़, अगर हम NSS का डेटा देखें, हम लोग काफ़ी उसको एनालाइज किए, NSSO का डेटा जो है 2011-12 का, उसमें जो चीज़ें निकल के आ रही हैं वो तीन चीज़ें मेजर आ रही हैं, और वो कहीं ना कहीं एक तो ये है कि जो करीब 30% जो लोग हैं वो कहते हैं जो 6 से 14 साल के बच्चे क्यों स्कूल नहीं जाते, और उनका जो कहना है कि वो स्कूलों तक क्यों नहीं जा पा रहे हैं, वो एक तो 30% पेरेंट्स जो उसको रिस्पॉन्ड कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि हमारी जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो ठीक नहीं है, और उसकी वजह से क्या होता है जब माँ बाप खुद ही बिजी रहते हैं बच्चों को देखने वाला, अगर आप गोंडी में खुद ही जाके देखें तो क्या होता है, माँ बाप चले जाते हैं काम करने, बच्चे जो अपना घूमते रहते हैं, वो एक कंडीशन ये है। दूसरी एक चीज़ है जो उन्होंने बताई और बहुत अच्छी पॉइंट है कि जो माँ बाप हैं वो कहीं ना कहीं इम्पॉर्टेंस जो एजुकेशन का है उसको रियलाइज नहीं कर पा रहे हैं, वो फंस गए हैं। और तीसरी चीज़ बहुत अहम फैक्टर है इसमें कि जब हमारा एजुकेशन सिस्टम एक जॉब दिला नहीं सकता लोगों को मार्केट में, उसकी वजह से भी कोई लोगों की ना उम्मीद ही है कि हम पढ़ा के करेंगे क्या। अगर हम कुछ इन्वेस्ट भी करना चाहें, माँ बाप को देखिए, अगर वही बच्चा अगर उसको इंग्लिश मीडियम में मिल जाता है तो माँ बाप घर बेचने को भी तैयार है, लेकिन अगर उर्दू मीडियम में मिला तो उसको मार मार के भेजेगा या कहीं उसको इधर उधर कर देगा। तो क्या होता है कि जो एक एक्सपेक्टेशन है या जो रिटर्न है जो एजुकेशन से हम लगाते हैं वो शायद वो क्लियर नहीं हो रहा माँ बाप को पब्लिक स्कूलों से, इसलिए कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हो रही है। मैं जैद भाई आपकी तरफ आता हूँ और आपसे पूछता ये हूँ, आवाम से भी मैं पूछना चाहूँगा, नाज़रीन आपसे भी पूछना चाहता हूँ, क्या तालीम रोजगार हासिल करने का जरिया है? बस इससे ज्यादा कुछ भी नहीं, यही सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलात वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वअला आलिहि वसहाबी अजमईन, अम्मा बाद। देखिए जिस दीन के अंदर पहली वही जो आती है वो है इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे बनाया। पढ़ने में मकसद है इल्म हासिल करना, और कुरान में अल्लाह ने सिखाया सूरह ताहा में सूरह 20 आयत नंबर 114, वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, और कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर। तो पढ़ने का मकसद है इल्म तक पहुंचना, एजुकेशन का मकसद है नॉलेज तक पहुंचना। इस्लाम ने नॉलेज को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। तो हम देखते हैं कि ये लॉस्ट फोकस है, यही आज के बहुत सारे प्रॉब्लम्स की बुनियाद है, और जो मैटर है वो इतना सीरियस है, इतना शॉकिंग है। हम सिर्फ मुस्लिम कम्युनिटी की ही बात नहीं करेंगे, हम जनरल बात भी करेंगे इंडियन की। तो हम देखते हैं इंडिया के अंदर, जैसे मिसाल के तौर पर 11th 5-year plan के अंदर टारगेट रखा गया था कि 20% स्कूल ड्रॉपआउट रेशियो तक ड्रॉप तक लाना है, मतलब था 50% पे, 50 से 20 तक लाना है, लेकिन करंटली 40% है ड्रॉपआउट रेशियो। हम देखते हैं कि ये चीज़ की बुनियाद, जैसे बिल्कुल सही एनालाइज किया शाबान साहब ने, कि जब एक शख्स एजुकेशन ख़त्म करता है उसके बाद क्या मामला होता है। इंडिया में 1.5 million 15 लाख इंजीनियर्स निकलते हैं हर साल, जो पूरे के पूरे चाइना और पूरे के पूरे यूनाइटेड स्टेट्स मिलाकर इतने इंजीनियर्स नहीं निकालते हैं, लेकिन
स्टैटिस्टिक्स हमें ये बताती है और जो जनरल एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो क्या है, इंडिया एक ग्रोइंग कंट्री है जिसमें बहुत सारा मैन पावर का रिक्वायरमेंट है, बहुत सारी चीज़ें आउटसोर्स होकर इंडिया तक आ रही है, लेकिन ग्रास रूट रियलिटी ये है कि 75% ऑफ टेक्निकल कोर्सेज के जो पास आउट्स है, पास आउट की बात कर रहा हूँ, ड्रॉप आउट की हम बात नहीं कर रहे हैं, और 85% ऑफ नॉर्मल ग्रेजुएट्स, वो लोग दे आर नॉट वर्दी ऑफ एम्प्लॉयमेंट, वो एम्प्लॉयमेंट के लायक नहीं होते हैं क्योंकि उनके अंदर वो स्किल्स डेवलप नहीं हुए होते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम में एक रोट सिस्टम ऑफ लर्निंग, किसी भी तरह से पास कर लो, किसी की तरह से डिग्री हासिल कर लो, नॉलेज क्या हासिल किए? जो कुरान में जो सिखाया गया, रब्बी जिदनी इल्मा, कहो ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा कर, वो इल्म तुम्हें क्या मिला, नॉलेज क्या मिली? तो हम देखते हैं कि वो नॉलेज का फोकस ना होने की वजह से ये है इसकी ग्रास रूट रियलिटी। और मुस्लिम्स की बात जब करेंगे तो हमारी इतनी पैथेटिक सिचुएशन है, अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट एस्टिमेट्स इंडियन पॉपुलेशन का अप्रॉक्सीमेटली 14% के करीब जो मुस्लिम्स हैं, लेकिन कॉलेजेस में मुस्लिम्स कितने परसेंट हैं? हम देखते हैं कि 2013 में जो HRD डिपार्टमेंट है, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की जो मिनिस्ट्री है, उसने एक रिपोर्ट निकाली। उस रिपोर्ट के मुताबिक इंडिया की कॉलेजेस के सारे कम्युनिटीज का जो स्प्लिटअप दिया हुआ है, तो आप देखोगे कि अप्रॉक्सीमेटली 49% तक शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स एंड OBC से है, लेकिन मुस्लिम सिर्फ 4.5% है। हालांकि इंडियन मुस्लिम की पॉपुलेशन 14% है, लेकिन मुस्लिम सिर्फ 4.5% है। यानी जिस दीन ने ये सिखाया कि पढ़ो और कलम की अहमियत सिखाई और इल्म की अहमियत सिखाई, लेकिन वो दीन के मानने वालों का ये हाल है कि हम एजुकेशन से आज बहुत दूर हैं, बहुत पीछे हैं। जो अगर आप टोटल मुस्लिम पॉपुलेशन के हिसाब से देखें, क्योंकि स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक टोटल कॉलेज स्टूडेंट्स इंडिया में 2.85 करोड़ है, उसमें से मुस्लिम से 4.5% है। यानी अगर आप देखें तो टोटल अप्रॉक्सीमेट आता है कि तकरीबन 13 लाख मुस्लिम स्टूडेंट्स है पूरी कंट्री में। हालांकि इंडियन मुस्लिम पॉपुलेशन तकरीबन 17.5 करोड़, गवर्नमेंट फिगर्स है, अनऑफिशियल एस्टिमेट्स 20 से 25 करोड़ के हैं। तो हम देखते हैं उसमें से सिर्फ 11 लाख कॉलेज स्टूडेंट्स है। ये एक बहुत ही सैड सिनेरियो है, और इंडियन मुस्लिम्स के ताल्लुक से भी बहुत सैड है, और जनरली एजुकेशन के ताल्लुक से पूरे इंडिया का सिनेरियो ये है कि हम लोग उसके गोल तक नहीं पहुंच रहे हैं। जैद खालिद पटेल साहब की गुफ्तगू से दो बातें वाज़ेह तौर पर निकल कर सामने आती हैं। नंबर एक कि हमारा तालीमी निज़ाम कहीं ना कहीं कमज़ोर या ख़राब है, जो पढ़े लिखे जाहिल पैदा करता है, जो हमारे बच्चों के हाथ में डिग्री है तो थमा देता है, लेकिन ये देखने की जहमत गवारा नहीं करता कि उनके अंदर मौजूद स्किल डेवलप हुई कि नहीं हुई, वो दुनिया में दूसरे ममालिक या अपने कंप्यूटर से कंपटीशन में आने लायक हैं कि नहीं हैं। और दूसरी बात उससे भी ज़्यादा अहम, जो खुद ब खुद निकल के आ गई, जैद खालिद पटेल साहब ने एक जगह कहा, आपने कहा कि हम अगर हम देखते डेटा, आप बता रहे थे कि 49% तक शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और बैकवर्ड क्लास में से एजुकेशन का रेट है, और मुस्लिम एजुकेशन रेट 4 point something होता है। तो मेरे दिमाग में सवाल ये पैदा हुआ कि कहीं ये जो हमारे यहाँ रिजर्वेशन सिस्टम है, ये तो हमारे तालीमी स्ट्रक्चर को नुकसान नहीं पहुँचाता। इस सवाल पर बाद में आएंगे और आप ही के पास मैं आऊँगा इस सवाल को लेकर। पहले आपके पास आता हूँ कि ये जो तालीमी निज़ाम है हमारा, क्या सचमुच ये बच्चों के अंदर की स्किल को मार रहा है? नहीं, हम कुल्ली तौर पर तो ऐसा नहीं कह सकते कि कुछ बातें उसमें अच्छी भी हैं। हम मुकम्मल तौर पर तो हम उसको रद्द नहीं कर सकते। तालीम निज़ाम है, उसी लिए तो आपने जो मिसालें दी, पहली मिसाल आपने कौन सी दी थी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की दी थी। और अब में बहुत फर्क आ गया तालीम निज़ाम। वही हम लोग अब की बात कर रहे थे तो आपने तब की बात की थी। हाँ। अब हम तब की बात कर रहे हैं, अब की बात कर रहे हैं। निज़ाम तो वही था, अंग्रेजों का जो बनाया हुआ निज़ाम था या अंग्रेजों के जो बनाए हुए कानून थे, हमने तकरीबन उसी को अपनाया है, थोड़े सा रद्दबदल किया है अपने समाजी और सियासी पस मंज़र के हिसाब से। तालीम निज़ाम तो उस वक्त भी वैसा था। हाँ, ये तब्दीली आ गई कि उस वक्त नर्सरी नहीं थी, बेबी सिटिंग नहीं थी, सीनियर केजी नहीं थी, जूनियर केजी नहीं थी। उस वक्त बच्चे को पूरा मुकम्मल तौर से समझदार होने के बाद, उसकी एज को, उसकी उम्र को पहुंचने के बाद, कि जब बच्चा 6 साल का होता था तब उसे स्कूल में डाला जाता था। अब तो गोद के बच्चे को भी वहाँ डाल दिया जाता है। तो तालीम निज़ाम की खराबी आप देखना चाहेंगे तो वहीं से देखिए फिर, कि इतना छोटा सा बच्चा जाके वहाँ क्या पढ़ाएगा? उसको इतने भारी भरकम बस्ते उसके कंधे पर लाद दिए जाते हैं, पीठ पर लाद दिए जाते हैं, वो बचपन में वो बूढ़ा हो जाता है। यानी पहले स्लेट तख्ती और 2 किताबें लेके जाता था, तो आज तंदुरुस्त रहता था। तो आप तो मेरी बात की तायद कर रहे हैं, निज़ाम में फर्क आ गया बहुत बड़ा। मैं वही तो बोल रहा हूँ आपको कि जब आप हम उस वक्त की बात कर रहे थे तो हम इस वक्त की बात कर रहे हैं, अब उस वक्त की बात कर रहे हैं, उसी में मामला। इसमें जो निज़ाम है, मैं क्या चीज़ डॉक्टर फारूक साहब लाना चाहता हूँ बाहर, वो ये कि इसमें जो बुनियादी निज़ाम के बदलने में जो बुनियादी फर्क है, जैसे मुझे अपना वक्त याद है, बहुत पुरानी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी हुई कितना सा, तो अभी कुछ दिनों पहले की बात है, जब मैं बच्चा था तो उस वक्त हम ये देखते थे कि मिसाल अगर हम अंग्रेज़ी की ले लें तो हमें बहुत ज़्यादा क्लास में मार पड़ती थी, ट्यूशन में मार पड़ती थी, माँ बाप से मार पड़ती थी, ग्रामर पे बड़ा जोर था। आज टोटली उल्टा हो गया, वोकल पे ज़्यादा जोर है, ग्रामर आपकी ठीक है, बोलते बोलते ठीक हो जाएगी। दिस इज़ व्हाट टीचर बिलीव्स,
मेरे बच्चों के साथ ऐसा होता है, मैं जाके कंप्लेंट करता हूं। बिल्कुल मैं मुत्तफिक हूं। पार्ट ऑफ स्पीच पूछिए, उनको नहीं आता है। 10वीं पास बच्चा है, इंग्लिश मीडियम का बच्चा है, तो पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछिए, फिगर ऑफ स्पीच पूछिए, उसको फर्क ही नहीं मालूम है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है और फिगर्स ऑफ स्पीच क्या है। उस जमाने में असातज़ा भी मयारी हुआ करते थे, अदारे भी मयारी हुआ करते थे। हम कह सकते हैं कि अदारे भी कुछ कम मयारी हो गए हैं, असातज़ा भी कुछ कम मयारी हो गए। मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूं वहां पर। तो शाहबाज भाई, कहीं ना कहीं ये जो निज़ाम है ये नुकसान पहुंचा रहा है। यानी आज समझ लीजिए कि हमारे ज़माने में मजाक भी होती थी तो ऐसी होती थी कि छोटी एबीसीडी बड़ी एबीसीडी से कितनी छोटी है, कितने साल छोटी है, लेकिन आज वो ख़त्म हो गया। बच्चे जिक्र भी नहीं करते, बड़े बड़े अल्फाज आके बोलते जिनका मतलब नहीं पता है। नहीं, कुछ चीज़ें हमें समझनी चाहिए कि जो दौर है वही चेंज हो चुका है, जो टाइम है और जो इकोनॉमी है। क्योंकि जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर 70s का था, 50s का था, उसमें एग्रीकल्चर डोमिनेट करता था, टेक्नोलॉजी बिहाइंड थी, इंडस्ट्री जो कहीं मिड वे में थी। आज का ज़माना है जो सर्विस सेक्टर जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, जो ग्लोबल लैंग्वेज है वो इंग्लिश ड्रिवन है। पहले हम हिंदी उर्दू पढ़ लेते थे और उसी को कहीं ना कहीं हम ये भी देख रहे हैं, उसी सिलसिले में बात करूंगा क्योंकि कहीं ना कहीं जैद भाई की बात से ये मैं उनसे ये आर्ग्यू करना चाहूंगा कि क्यों मुस्लिम बच्चे कम है कॉलेजेस में। क्योंकि हमारा क्या हुआ है कि जो मुस्लिम बच्चे हैं वो पार्टिकुलरली तीन जगहों में फंस चुके हैं। एक तरफ कल्चर है जिसको मुस्लिम पकड़े हुए बैठे हुए हैं, जो परहैप्स उनको लगता है कि वो हमारा उर्दू, वो हमारी जबान जिसको हमें लेके चलना है। दूसरा तरफ मार्केट है जो दूसरी तरफ है, इंग्लिश के साथ है। तीसरी तरफ स्टेट है जो नॉन कोऑपरेटिव है उर्दू से भी और मार्केट की तरफ फेवरेबल है, और बीच में बच्चे हैं जो पुअर मुस्लिम बच्चे हैं। अब ये किधर जाएं? तो कहीं ना कहीं कुछ चीजें हम खुद क्रिएट किए हुए हैं। जो रेजिस्टेंस है कम्युनिटी में समटाइम्स वो भी सामने आती है। पार्टिकुलरली अगर हम देखें, मैं खुद ही सर्वे कर रहा था, मैं एक मदरसे से पढ़ा हुआ हूँ, मदरसे से पढ़ करके मैं अलीगढ़ गया और जब मुझे लगा कि इंग्लिश लैंग्वेज में उर्दू मेन अपना दाखिला लिया था, फिर मैं इंग्लिश मेन में शिफ्ट किया। इंग्लिश पढ़ने के बाद मैं ज्योग्राफी में शिफ्ट किया क्योंकि मुझे ये लगा कि अगर मैं मार्केट के साथ नहीं रहूंगा तो मैं दफन हो जाऊंगा, या तो मैं फिर एक मौलवी बनूंगा या जाके किसी प्राइमरी स्कूल में पढ़ाऊंगा। तो अगर आप मार्केट को, और क्या इसका मजहब हमारा उतना ही मजहबी हूं जितना दूसरा कोई हो सकता है, लेकिन आप उनको जो कहीं ना कहीं एक कल्चर है और उन चीजों को जोड़ने का जो एक सबब जो बना है मुसलमानों के साथ पार्टिकुलरली, और पार्टिकुलरली स्टेट ने बहुत कुछ नुकसान पहुंचाया है उर्दू को नेगलेक्ट करके। क्योंकि उर्दू को पढ़ा हुआ बच्चा आज एक कांस्टेबल नहीं बन सकता क्योंकि वो मराठी उसके लिए जरूरत है, वो मराठी में एग्जाम देगा। अब होता क्या है, अगर वो उर्दू में पढ़ा हुआ बच्चा, मैं यहाँ आपको टोकूंगा एक मिनट, आप अपनी ही बात को कंट्राडिक्ट कर रहे हैं। पहली बात आपने कहा कि ये इस कौम की तालीमी पसमानदगी का सबब उर्दू और हिंदी है, मार्केट अंग्रेजी में है। फिर आप ये कह रहे हैं कि गवर्नमेंट जो है, स्टेट जो है, वो उर्दू हिंदी का या स्पेसिफिकली उर्दू का साथ ना देके ज्यादती कर रही है। फिर तीसरी बात आप ये कह रहे हैं कि मराठी ला दी। भाई ये महाराष्ट्र है, यहाँ पे मराठी नहीं ला देंगे तो क्या करेंगे? उर्दू बता नहीं, आपको मैं जो बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो प्रॉब्लम मुस्लिम बच्चा फेस कर रहा है, अगर जो मुसलमान बच्चे क्यों कॉलेजेस में नहीं आ पा रहे हैं, अगर आप सिर्फ महाराष्ट्र में एक एग्जांपल कर, मेरे साथ जितने भी थे उसमें एक या दो निकल पाए। हाँ, वही अगर आप एक सेंट जेवियर का पढ़ा हुआ है, इंग्लिश मीडियम का पढ़ा हुआ है, उसकी देखिए आप क्या हालत है। आप दोनों में अगर आप कंपेयर कीजिए, कंपेरिजन आप करेंगे ना, आप ह्यूमन कैसे लर्न करता है, आप कंपेरिजन से लर्न करेंगे। जो एकेडमिशियन, क्योंकि मैं एकेडमिक्स में काम करता हूँ, रिसर्च करता रहता हूँ, उस सिलसिले में बात कर रहा हूँ मैं। अगर आप खुद ही देखिए उर्दू स्कूलों की स्टेटिस्टिक्स जिसको मैं एनालाइज किया, अगर 100 बच्चे प्राइमरी स्कूल में दाखिला लेते हैं तो आते आते सिर्फ 10 बच्चे 12वीं तक पहुंच पाते हैं, 90 ड्रॉप आउट हो रहे हैं। कभी सोचा है मुसलमानों ने कि ये क्यों हो रहे हैं? और 95% जो बच्चे हैं यहाँ पे वो मुस्लिम हैं उर्दू स्कूलों में, 13 लाख तादाद है उनकी, 46% ऑफ द टोटल बॉयज एंड गर्ल्स जो भी हैं। शाबाश साहब, मेरा पहला सवाल ये है कि उसका सबब क्या है? सबब यही है कि जो कॉलेजेस तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, क्या होता है ये बच्चा वहीं पे ड्रॉप आउट होता है क्योंकि उसको रिटर्न दिखता नहीं है। क्या होता है कि हमेशा पाथवेज खुलना चाहिए, आप जब पाथवेज नहीं देखते, यूनिवर्सिटीज में आते हैं, फर्स्ट ईयर में दाखिला लिया बीए में और वहां के बाद आपको समझ में नहीं आया, कुछ अनइंटरेस्टेड हो गए, कुछ ड्रॉप आउट हो गए। अगर प्रॉब्लम की अंडरस्टैंडिंग और एनालिसिस सही ना हो तो हमारे सोल्यूशंस भी सही नहीं होंगे। बहुत आसान है कि हम लैंग्वेज को ब्लेम कर दें, उर्दू को ब्लेम कर दें, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आज मार्केट में डोमिनेंट लैंग्वेज इंग्लिश नहीं है, इंग्लिश यकीनन है, और मैं खुद एक इंग्लिश मीडियम स्कूल से पढ़ा हुआ हूँ, लेकिन मैं ये कहूँगा कि आप देखेंगे कि तकरीबन 80% तलबा इंडिया के वर्नैक्युलर मीडियम से पढ़े हुए हैं और वो इंग्लिश को एज अ सेपरेट लैंग्वेज सीखते हैं,
مین پرابلم ہمارے تعلیمی انسٹیٹیوٹس کا معیار سینٹ زیویئر یا کوئی اور انگلش میڈیم انسٹیٹیوٹ کے معیار جیسا نہیں ہے. اگر مان لیجیے معیار ویسا ہوتا تو ایڈیشنل لینگویج اس ارلی ایج میں سیکھنے میں کوئی بہت بڑا پرابلم نہیں ہو جاتا ہے. لیکن پرابلم اس بات میں ہے کہ ہمارا کوالٹی فوکس وہ ہے یا نہیں ہے, اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہمارا ایمفیسس وہ ہے یا نہیں. دیکھیے بہت آسان ہے, ہم سسٹم کی بات کر رہے ہیں, ہم یہاں صرف اپنے مائنورٹی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کی بات نہیں کر رہے ہیں, ہم وہ سارا کے سارا ایجوکیشن پہ فوکس اور خاص طور سے وہ اسٹوڈنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے حل نکالنے کی کوشش کر کہ وہ اسٹوڈنٹ کے لیے بہت آسان ہے کہ ہم سب یہاں بیٹھ کر کچھ بات کریں. بٹ آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ جو بات کی جا رہی ہے وہ بہت بڑی بات کی جا رہی ہے. بات یہ ہے کہ فوکس ہونا چاہیے آن لرننگ, سیکھنے پر فوکس ہونا چاہیے. میں اس بات پہ آ رہا ہوں, اسی پہ آنا چاہتا ہوں, آپ کو اسی پہ لانا چاہتا ہوں. شعبان بھائی کی بات سے ایک بہت انٹرسٹنگ بات نکلی ہے, لیکن اس سے پہلے میں آپ تینوں سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں جو ڈیٹا سے لے کے ہے. وہ یہ کہ وہ بچے جو سرکاری اسکولوں میں نہیں پڑھتے, مسلم قوم کے وہ بچے جو سینٹ زیویئرس میں یا دوسرے اسکولوں میں یا بہت سارے جو انگریزی اسکولوں میں پڑھتے ہیں, کیا وہ دوسری قوموں کے کمپٹیشن میں کمپیٹیبل ہیں؟ کوئی ایسا ڈیٹا ہے ہمارے پاس؟ نہیں ہے. آج آبویس بات ہے کہ ہم سب جانتے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے ہم ان کی بات ہی نہیں کرتے جو بچے سرکاری اسکولوں کے یا نہیں پہنچ پاتے. مسلمان قوم کے بڑے بڑے لوگوں کے جو بچے ہیں جو سینٹ زیویئر میں جا رہے ہیں یا سینٹ کولمبس میں جا رہے ہیں یا مشنری اسکول میں جا رہے ہیں یا فلاں میں جا رہے ہیں, کیا وہ دوسری قوموں کے مقابلے کمپٹیشن میں ہیں یا نہیں ہیں؟ اردو ایک کلچر, ہمارا کلچر کا پارٹ, لیکن میں ان چیزوں پہ, کیونکہ اردو مارکیٹ سے نہیں جڑی ہے اسی لیے میں نے اس بات کو کہا, اور اسٹیٹ سے بھی نہیں جڑ پائی مہاراشٹر میں. دوسری بات یہ کہ اگر آپ دیکھیں کہ یہ جو بچے انگلش اسکولوں میں پہنچ رہے ہیں, ایٹ لیسٹ جو ہم لوگ ایک پروفیسر ہیں پڑھا رہے ہیں, میں بتا رہا ہوں آپ کو کیا کیا پریشانیاں ہمیں جھیلنی پڑتی ہیں. ایک ریسرچ پرپوزل جب میں بولتا ہوں بچے کو پریپیئر کرو, کھڑے ہو کر کے روتے ہیں, بتا رہا ہوں. اگر ہم لوگ نہ ان کی مدد کریں تو نہیں ہو پاتا ہے, لیکن اگر وہی بچہ اچھی طریقے سے آتا ہے تو اس کو اسموتھ جو ایک فلوٹ ہے وہ مل جاتا ہے, اور ایکچولی ہائی اسٹینڈرڈ ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں وہ کراس کر جاتا ہے. لیکن اگر وہ نہیں ہوا تو آدھے ڈراپ آؤٹ ہوتے ہیں. ہندوستان میں جو مسلمانوں کا کلچر ہے وہ کہیں نہ کہیں ریزن ہے, آپ نے ابھی ایک بات کہی, میں اس پہ آنا چاہتا ہوں. یہ کمپیریٹیو انالیسس کرنے کے بعد اگر کلچر میں کہیں دوش ہے تو آپ اپنے بچے کو پبلک اسکول میں لے جاؤ کہ سرکاری اسکول میں لے جاؤ, آؤٹ کم میں بہت زیادہ فرق نہیں آئے گا. نہیں, کلچر کون سا کلچر, اسلامک کلچر کی بات نہیں کر رہا. ہندوستان میں رہنے والا مسلمان اپنے گھر میں جو زبان بولتا ہے, جس طرح کی ایکٹیویٹی کرتا ہے, باپ بچے کے درمیان جس طرح کی رشتے ہوتے ہیں, اس کلچر کی بات کر رہا ہوں. ہم کیا کرتے ہیں, دیکھو ہم کھڑے ہو کر کے دور سے دیکھ رہے ہیں چیزیں کہ کیسے لوگ گیم پلے کر رہے ہیں. اب چار پانچ پارٹیسپینٹ ہیں جو پوری سوسائٹی میں, ہم دور سے دیکھتے ہیں اس کو کہ کس طرح سے کیا ہو رہا ہے. تو اوبیسلی کلچر از ناٹ اے پرابلم, پرابلم لائز دیٹ کلچر ہیز بین ایکسکلوڈیڈ. کلچر کہیں نہ کہیں جو مارکیٹ اور اسٹیٹ سے دور ہوا ہے اس کی وجہ سے پرابلم ہو رہی ہے, کلچر میں پرابلم نہیں ہے. کلچر میں پرابلم میں نہیں کر رہا, کلچر مارکیٹ کو, یہ جسے آپ مارکیٹ کہہ رہے ہیں اس کو میچ نہیں کر پا رہا ہے, میچ نہیں کر, یہ میں جاننا. میرا کلچر ہے کہ ٹرو اسلامک کلچر جو ہے, اسلامک کلچر قرآن و حدیث کی, میں وہاں سے مسلم کلچر پہ آؤں گا, لیکن میرا سوال اسلامک کلچر میں نہیں ہے. ایسا امپاورمنٹ ہے, ایک ایسی اسٹرینتھ ہے جس کی وجہ سے یہ اسٹوڈنٹ بہت بریلینٹ اور بہت بڑا بینیفیکٹر فار مینکائنڈ بن سکتا ہے. اور جب مسلمانوں نے اسلامک کلچر سے دوری اختیار کی, قرآن و حدیث سے دوری اختیار کی, تو بہت سارے پرابلمس کے شکار ہو گئے. اس میں سے ایک پرابلم یہ بھی ہے, میں اسی طرح لانا چاہتا ہوں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز کے اندر ہم, ہمارے لیے خاص طور سے ایمان لانے کے بعد ہمارے لیے سلیوشن اسی چیز میں ہے کہ ہم اوریجنل پر واپس آئیں, اور جب وہاں آئیں گے تو دنیا اور آخرت دونوں میں ریزلٹس ملیں گے. اور جو ویژن میں آپ کے ساتھ اور جو روڈ میپ شیئر کرنا چاہتا ہوں اسٹوڈنٹس کے لیے, وہ روڈ میپ کے اندر کئی ساری ریڈیکل باتیں ہوں گی. کچھ چیزیں ماڈرن ایجوکیشن سسٹم جو انڈیا میں ہے جس کے ریزلٹس کوئی 100% بہترین اور بیسٹ ہے ایسا ہے نہیں, تو ہم اس سے اٹھ کر بات کریں گے. ہم ایک ایسی بات کریں گے جس سے کہ ایک مسلم خود بھی اپنے آپ کو بینیفٹ پہنچائے اور اپنی کمیونٹی کو, بلکہ پوری کنٹری کو ایک بہت بہترین طور پر فائدہ پہنچا سکے. وہ کیسے ہوگا؟ وہ چیز کے تعلق سے ایک بہت ہی ریڈیکل شفٹ آف پیراڈائم چاہیے. ہم لوگ جس طرح سے سوچ رہے ہیں اس سے کچھ ہٹ کر سوچنا ہوگا. آپ کے پاس آتا ہوں فاروق بھائی کے پاس. فاروق بھائی, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے اسکول میں جو بچہ 8 گھنٹے یا 6 گھنٹے گزارتا ہے اور باقی کا وقت جو گھر میں گزارتا ہے, ان دونوں کے ماحول میں بہت بڑا فرق ہے؟ بہت بڑا فرق ہے. جیسا کہ ہم نے شروعات میں ہی نے بات کہی تھی کہ غربت اور جہالت, وہاں پر ایک بات رہ گئی تھی کہ جہالت کی وجہ سے بد زبانی بڑھ گئی ہے. اسکول میں آنے کے بعد بھی بچے جو ہے آپس میں اتنی گندی گندی گالیاں دیتے ہیں کہ ہم سن نہیں سکتے, تصور نہیں کر سکتے. یہاں تک کہ جو پیار محبت سے جو آوازیں دیتے ہیں, پکارتے ہیں,
وہ بھی گالی میں پکارتے ہیں. اور میں زید بھائی کی بات کو تھوڑا سا اور اس کو میں کلیریفیکیشن چاہتا ہوں, بلکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ مشن بھی بنا لیں. ہم جو آبزرو کر رہے ہیں, ہم لوگ جو مشاہدہ کر رہے ہیں, وہ تقسیم اس کی بہت بڑی ذمہ دار ہے. تقسیم ہماری کئی سطحوں پر ہوئی ہے, ہم لوگ کئی سطحوں پر بڑھ گئے ہیں. اگر ہم بات کریں ہمارے سماج کی, مسلم سماج کی بات کریں, تو ہمارے سمجھو 60% بچے, آپ جو سرکاری اور پبلک بول رہے ہیں, میں اس کو ذرا الگ زبان میں بول رہا ہوں کہ ہم لوگ یہاں الگ ٹائپ کی تعلیم سے وابستہ ہیں. ایک میونسپلٹی کی اسکولس ہیں جہاں پر اردو پڑھائی جاتی ہے 7ویں تک, کبھی کہیں کہیں 8ویں تک, کہیں 10ویں تک. تو وہاں پر جو ایک لوٹ جاتا ہے 60% ہمارا, 70% لوٹ وہاں جاتا ہے. تھوڑا سا اگر اس سے پیسہ آ گیا تو وہ ہائی اسکولس میں آتے ہیں, جیسا کہ ہمارا اسکول ہے ہائی اسکول ہے تو وہاں پر آتا ہے. اس کے بعد اور تھوڑا سا پیسہ آ گیا تو وہ انگلش میڈیم میں چلا جاتا ہے. اس سے جو 5 یا 10% ایسے لوگ ہیں جو ہائر جو انگلش میڈیم اسکولس ہیں, جہاں پر ICSE اور یہ بورڈ اور کیمبرج بورڈ, وہاں پر جا کر تعلیم حاصل کرتے ہیں. تو تقسیم جو ہے بنیادی سبب ہے ہماری پسماندگی کا. ایک بات میں ایڈ کرنا چاہتا تھا جو زید صاحب نے کہی تھی اور میں کافی ایگری کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہمارا جو ایجوکیشن سسٹم ہو چکا ہے جس میں ہم رٹا مارتے ہیں اور پاس ہو جاتے ہیں اور امپلائبلٹی نہیں رہتی ہے. یہ جو ہمارا اسکول ڈراپ آؤٹ ہے یا اسکول تک پہنچ ہی نہیں پاتے بچے, اسے روکنے کے لیے آپ ہمارے عوام کو, ہماری قوم کو اور بچوں کے ماں باپ کو کیا مشورہ دیں گے کہ وہ کس طرح, مے بی ان کے سامنے معاشی مسائل ہو سکتے ہیں کہ وہ اسکول کے بڑے بڑے ڈونیشن فیسز, ڈریسز یا کورسز یا یہ افورڈ نہ کر پاتے ہو. تو انہیں کیا آپ طریقہ بتانا چاہیں گے, آپ لوگ, آپ تمام ایجوکیشن سے جڑے لوگ ہیں, کہ ایک عام آدمی, ایک غریب آدمی اپنے بچوں کو تعلیم دلانا چاہتا ہے, اس کی معاشیات اسے اجازت نہیں دیتی, اس کا ماحول اس کو اجازت نہیں دیتا, اس کی صحت یا اس کا حالات اجازت نہیں دیتے, وہ پھر بھی پڑھائے تو کس طرح سے پڑھائے؟ اگر وہ پبلک اسکول میں جانا چاہے تو کیسے جائے, اور اگر سرکاری اسکول میں جائے تو کن ساودھانیوں کے ساتھ, میں خاص کر استعمال کر رہا ہوں, کن ساودھانیوں کے ساتھ جائے جو ایک برا سسٹم اس کے بچے کو برا ہونے کی بجائے اچھا بنا دے. ایک چیز میں کہنا چاہوں گا اس میں کہ جو غریبوں کے لیے پبلک اسکول ہی سلوشنز ہیں, اور پبلک اسکولوں کی امپورٹینس ہم کم نہیں کر رہے ہیں. ہم پبلک اسکولوں کو اس لیے دوش دے رہے ہیں کہ جو ایکسپیکٹیشن تھا ہمارا, جو ان سے امیدیں تھیں, وہ امیدیں ہو کر کے نہیں آ رہی ہیں. تو سلوشن ان میں ہے, بچوں کو کس طرح سے اسکولوں میں رکھا جائے, یہ کئی چیزیں کرنی پڑیں گی ہمیں. آپ اگلے اسٹیپ پہ چلے گئے, میں جاننا یہ چاہتا ہوں, آپ مشورہ ان پیرنٹس کو دیجئے پہلے, جو پیرنٹس اپنے بچوں کو اسکول کا منہ ہی نہیں دکھا پاتے, وہ کیا کریں اور کیسے وہ دکھائیں, ان کے اندر ایک تحریک پیدا کرنی. ہم آپ سب سے یہ اپیل کرنا چاہتے ہیں, عام طور پہ تمام ہندوستانیوں سے اور خاص طور پہ ہندوستان کے مسلمانوں سے, کہ جو بہترین چیز آپ اپنے بچوں کے لیے چھوڑ کے جا سکتے ہیں وہ تعلیم ہے, جو ان کے دل و دماغ میں, ان کی روح میں, ان کی زندگیوں میں شامل کر سکتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کی موت کے بعد آپ کا بچہ آپ کو ان لفظوں کے ساتھ یاد کرے کہ میرے باپ نے مجھے اسکول بھیجائی نہیں, میری ماں نے مجھے اسکول بھیجائی نہیں. آئیے اس کا حل ڈھونڈتے ہیں اور اپنے ان ایکسپرٹ سے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ کون سے طریقے ہیں کہ کمزور معاشیات کے باوجود, خراب حالات کے باوجود, برے ماحول کے باوجود بھی ہم کیسے اپنے بچوں کو اچھی تعلیم, یا صرف تعلیم کی بات کریں تو انہیں اسکول کا منہ تو دکھائیں. شروع آپ سے کرتے ہیں. دو تین چیزیں ہیں میں کہنا چاہوں گا کہ ایک تو یہ کہ یہ چیزیں جو ہے صرف جذبات پہ نہیں چل سکتی کہ ہم پیرنٹس کو کہیں اور پیرنٹس بھیج دیں گے, کیونکہ ان کی معاشی حالت جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی. ان کو کیا ہونا چاہیے کہ ایک تو سب سے پہلی ہے کہ وہ ایجوکیشن جہاں پہ وہ پرووائڈ کر رہے ہیں وہاں پہ بچے انٹرسٹیڈ ہوں, وہاں پہ ریٹینشن ہو, اور ریٹینشن کے لیے بہت چیزیں ضرورت ہے. ایک تو آپ کو کریکولم ایسے فریم ورک کرنے پڑیں گے جو اسکول ہیں, دوسرا ان کو جو فیسلٹیز ہیں بکس وغیرہ ساری اویلیبل ہونا چاہیے, تیسری بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جیسے جو بہت جگہوں پہ میں نے پایا ہے کہ جیسے مڈ ڈے میل اسکیمس ہیں جو غریبوں کو مدد ملتی ہیں, اسکالرشپس ہیں, وہ آنی چاہیے. یہ چیزیں اگر یہ جذبات کے ساتھ یہ ان پہ بھی محنت کیا جائے, اور کچھ جو فلانتھروپک گروپ ہیں اس پہ کام کر رہے ہیں, اگر وہ مل کے یہ سب کریں تو بہت کچھ کیا جا سکتا ہے. اور تیسری ایک بہت اچھی چیز میں نے جو دیکھی ہے جو مسلم قوم میں طریقے سے نیا رجحان پیدا کر رہی ہے کہ جو یہ فلانتھروپک گروپ جا جا کر کے اسکولوں کو اڈاپٹ کر رہے ہیں اور وہ پبلک اسکولوں کو اڈاپٹ کر رہے ہیں, سب سے اچھی چیز ہے کہ اس میں انویسٹمنٹ کم ہے آپ کا, آپ وہاں پہ زیادہ تر مسلم بچے ہیں, اردو اسکول ہوں یا پرائمری اسکول ہوں, اور وہ اس میں کیا کر رہے ہیں, وہ لوگ وہ جا کر کے ایک 4000 سیلری پہ ایک انگلش ٹیچر کو لے کے آتے ہیں جو صرف انگلش بولتی ہے, اس کے ساتھ وہ کمپیوٹر فیسلٹی پرووائڈ کر رہے ہیں, بچہ اردو بھی پڑھ رہا ہے, انگلش بھی پڑھ رہا ہے, کمپیوٹر. کیونکہ آپ کو یہ سوچنا ہوگا, انڈیویجول کا فائدہ نہیں, ایک طریقے سے آپ کو یہ سوچنا پڑے گا یہ دیش کو کہاں جائے گا, اور اس دیش میں جو یہ ہمارا مائنورٹی گروپ ہے جس کی 14.4% پاپولیشن ہے وہ کہاں جائے گا. تو اگلے 20 سالوں میں یہ قوم کہاں جائے گی, ان کے بچے کہاں جائیں گے, اور اسی حساب سے ہم بچوں کو تعلیم دینا پڑے گا. اور یہ سارے جو ٹیکنالوجی اورینٹیڈ اور جو یہ ماڈرن جو گیجٹ اورینٹیڈ جو ایجوکیشن ہو رہی ہے, ان کو کہیں نہ کہیں اس جذبات سے اپنے کلچر سے اپنے اسیمولیٹ کرنا پڑے گا ان میں, اور ان بچوں کو تبھی ہم ریٹین کر پائیں گے.
لیکن معاشی حالت کو ہم نہیں بھول سکتے کیونکہ یہ بہت معاشی حالت کو ہم نہیں بھول سکتے اور ہمیں یہ جو ایک اسکولوں کو اڈاپٹ کرنے کا ڈھنگ نکل کے سامنے آیا ہے یہ شاید سپورٹیو ہو. ڈاکٹر فاروق صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا میں کہ ہمارے پیرنٹس وہ پیرنٹس جو غریب ہیں وہ پیرنٹس جو افورڈ نہیں کر سکتے وہ اپنے بچوں کو تعلیم کس طرح دلائیں اور اچھی تعلیم کس طرح دلائیں. اگر میں ایک لفظ میں اس کا جواب دینا چاہوں تو میں پیرنٹس کو بھی کہوں گا اسپیشلی خاص طور پر کہ وقت سب سے بڑی چیز ہے. وقت آج زمانے نے اتنی زیادہ ترقی کر لیا ہے, اتنے گجٹس آ گئے, اتنی ٹیکنالوجی ہو گئی ہے کہ ہم ہمارے بچوں کو وقت نہیں دے پاتے. باپ تو کام پر جاتا ہے, ماں گھر میں رہتی ہے, لیکن ٹی وی آ گیا ہے, موبائل آ گیا ہے, واٹس ایپ آ گئے ہیں, ایسے ایسے گجٹس آ گئے ہیں کہ باپ آتا بھی ہو تو بچے کا ہوم ورک دیکھنے کے بجائے وہ نیوز دیکھنے لگتا ہے. بچے خود جو ٹیب لے کے کمپیوٹر گیمس اتنے نکل آئے ہیں وہ کھیلنے لگتے ہیں. اگر ماں باپ غربت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, غریبی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, وقت غریب کے پاس بھی اور امیر کے پاس بھی ہے. اگر ماں باپ اپنا تھوڑا سا وقت آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ اپنے بچوں کو دے تو اس کی تعلیمی حالت بہتر ہو سکتی ہے, بھلے سے وہ سرکاری اسکول میں پڑھے, پبلک اسکول میں پڑھے یا کسی اور اسکول میں پڑھے. وقت دینا بہت ضروری ہے, وقت ٹائم فیکٹر ہے. ڈاکٹر فاروق صاحب نے خوبصورت ترین بات کہی, حضرین اپنے بچوں کو وقت دیجئے. ایک پیسے والا آدمی اپنے بچوں کے لیے کسی ٹیوٹر کا وقت خرید سکتا ہے. آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے, آپ کے پاس وقت ہے, آپ تھوڑی دیر کے لیے اپنے بچوں کے ٹیوٹر بن جائیے خدا کے واسطے. انہیں پڑھائیے, انہیں لکھائیے, انہیں سمجھائیے, انہیں علم کی اہمیت سمجھائیے, انہیں آپ وقت دیجیے. اور آپ کا وقت یقین کیجیے اگر صحیح طرح سے آپ کے بچوں کو مل گیا تو بڑے بڑے پیسے والے لوگوں کے بچوں سے آگے آپ کے بچوں کو لے جا سکتا ہے, انشاءاللہ آگے جا سکتا ہے. آئیے زید بھائی کے پاس چلتے ہیں. زید بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے میرا تو یہ ماننا ہے کہ بہت ساری اچھی اچھی باتیں ہوتی ہے اور ہوتی آئی ہے, بہت ساری سلوگنیئرنگ ہوئی ہے, بہت ساری تقریریں ہوئی ہے, اور کچھ اور تقریروں سے ریئلی سچویشن نہیں بدلنے والی. اس چیز کو کنٹینیوسلی ڈرم ان کرنے کی ضرورت ہے, کنٹینیوسلی اندر ڈالنے کی ضرورت ہے, اور اس کے اندر ایک ایکشن پلان لانے کی ضرورت ہے. اور میرے پاس اس چیز کے تعلق سے قرآن حدیث کی روشنی میں ایک بہت بہترین سولوشن ہے. ماشاءاللہ میں کوشش ہی کر رہا ہوں کہ ہم حل نکالیں, کچھ نتیجوں پہ پہنچیں, میننگ فل سولوشن نکلنے کے لیے. اور ہو سکتا ہے کہ کسی کو ایسا لگے کہ یہ جو بول رہے ہیں اس سے کنیکشن کیا ہے, لیکن آئی نو کے کنیکشن ہے, اور ہسٹری نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ جو بات میں ابھی کہنے والا ہوں اس میں سولوشن ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں یہاں پر ایک انلائٹنمنٹ کی ضرورت ہے, ایک ایسے انلائٹنمنٹ کی ضرورت ہے جس کے اندر لوگ ریئل نالج کی امپورٹنس ریلیجسلی سمجھیں, اللہ کے قریب آنے میں ذریعے کے طور پر اس بات کو سمجھیں, دنیاوی علم کی ضرورت بھی, کیونکہ علم کے اندر ساری چیزیں ہیں, علم نافع بینیفیشل نالج میں ساری چیزیں انکلوڈیڈ ہیں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں, اور میں ایک اپیل کرتا ہوں سارے ناظرین سے کہ وہ اگر ایک کتاب اللہ تعالیٰ نے جو بھیجی, جس کتاب میں اتنا پاور ہے کہ پہاڑ پہ اگر نازل ہوتی تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا, تو وہ کتاب سے ہم کنیکشن جوڑیں, قرآن کو پڑھیں. جب قرآن پڑھیں گے تو ایک ایسا انلائٹنمنٹ لوگوں میں آئے گا, ایک اس طرح کی روشنی پھیلے گی کہ اس کا بائی پروڈکٹ یہ ہوگا کہ ہمارا ایجوکیشنل ایڈوانسمنٹ بھی ہو جائے گا, ایک بائی پروڈکٹ کے طور پر. کیوں؟ وہ کتاب کے اندر ایک ایسا پاور ہے کہ قوموں کو یرفع بھی الکتاب اقوامن و یدعو بھی آخرین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ کچھ قوموں کو اس کتاب کے ذریعے اٹھا دیتا ہے اور کچھ قوموں کو گرا دیتا ہے. تو یہ کتاب میں وہ پاور ہے, اور وہ اگر پڑھیں گے تو بار بار جب وہ پڑھیں گے افلا تعقلون, کیا عقل نہیں استعمال کروں گے, افلا تبصرون, کیا تم یہ دیکھو گے نہیں, تو دماغ کی کھڑکیاں کھلنے لگتی ہے. ہونا تو یہ چاہیے اور صحیح بات ہے کہ جن کے پاس ہے وہی لوگ دے پائیں گے جن کے پاس نہیں ہونے. اب ہماری سوسائٹی میں, ہماری مسلم کمیونٹی میں الحمدللہ کچھ ہیوز بھی ہیں, کئی ہیو ناٹس بھی ہیں. جن کے پاس ہے انہیں ہی دینا ہوگا جن کے پاس نہیں ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے ہمارے بچے جب جاتے ہیں میونسپل اسکولس میں وہاں کوالٹی نہیں مینٹین ہوتی ہے, بہت سارے ہمارے خود کے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں ویسے کوالٹی نہیں ہے. تو ضرورت کیا چیز کی ہے؟ ایسے ڈیڈیکیٹڈ ٹیچرز کی ہے جو اسے ایک ریلیجیس ڈیوٹی سمجھتے ہیں, جو ریلیجیسلی موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ میں جب اپنا کام ایکسلنٹلی کروں تو اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر دے گا, بھلے ہی اسکول سے اپریشیشن ملے نہ ملے, بھلے ہی کل جا کے فیوچر میں کوئی اسٹوڈنٹ آ کے کل تھینک یو بولے یا نہ بولے, اللہ تعالیٰ مجھے اس کا بدلہ دے گا. تو ہم دیکھتے ہیں سوسائٹی میں ایسے سارے کنسرنڈ انڈیویجولز, چاہے وہ ایسے انسٹیٹیوشنز کو اڈاپٹ کرنے میں ہیں, چاہے وہاں جا کر کوئی چیز اپنی طرف سے چھوٹی چیز کیوں نہ ہو جا کے کرنے میں ہے, چاہے ایسے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز قائم کرنے میں ہے, کیونکہ مسلمانوں کی پاپولیشن جو سپیڈ میں بڑھ رہی ہے اتنی سپیڈ میں ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز نہیں بڑھ رہے ہیں, یہاں پہ خود ہی شارٹ فال ہے. تو یہ سب کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ ایک بائی پروڈکٹ کے طور پر آئے گا اگر خود اس کتاب سے جڑ جائیں جو کتاب انہیں ڈیلی موٹیویٹ کرے گی. بھائی یہ شوز دیکھ کر ہو سکتا ہے کوئی موٹیویٹ ہو جائے گا آج, لیکن یہ موٹیویشن کتنے دن تک لاسٹ ہوگا؟ وہ چیز لاسٹ کرنے والی کتاب
आपके घर में है, अगर आप पढ़ना शुरू करेंगे तो आई कैन गिव यू अ गारंटी ऑन द बेसिस ऑफ हिस्ट्री, और जो कुरान में जो वादा है उसके बेसिस पर यह है कि मुस्लिम्स अगर इस्लाम के करीब आ जाए, कुरान के करीब आ जाए, अल्लाह की किताब को पढ़ने लगे, विद इन अ स्पैन ऑफ सम ईयर्स उनकी इस चीज में भी हालत ऑटोमेटिकली बदलेगी, क्योंकि कुरान एक ऐसी किताब है जो दिमाग की खिड़कियों को खोलती है। नाज़रीन, बहुत बहुत खूबसूरत बात, मैं आता हूँ आपकी तरफ। ज़ैद पटेल साहब ने इंतहाई अच्छी बातें की और ये बताया कि तालीम को अगर अपनी ज़िंदगियों में और अपनी औलादों और अपनी नस्लों की ज़िंदगियों में लाना है तो तालीम का ख़जाना आपके घरों में जुज़दान में बंद होकर रखा हुआ है, खुदा के वास्ते अलमारियों से निकालिए, सरदलों से उतारिए, उसे जुज़दान से बाहर निकालिए, वरक दर वरक पढ़िए और उसे समझिए और अपने बच्चों को समझाइए। वो लोग जो मुसलमान हैं वो अपने बच्चों को समझाएं, पढ़ाएं और खुद समझें और पढ़ें, और वो लोग जो मुसलमान नहीं हैं मैं उनको भी दावत देता हूँ कि मजहबी किताब समझ के न सही, एक हिकमत की किताब समझ के, एक ऐसी किताब समझ के जिससे शायद उन्हें दुनिया के मामलात में रोशनी मिले, शायद उन्हें अपने ज़ाती ज़िंदगी के मामलात में रोशनी मिले, उस किताब को पढ़ें और समझने की कोशिश करें, माना से पढ़ें, समझने की कोशिश करें। आइए इस दिलचस्प गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं, और डॉक्टर फारूक साहब कुछ कहना चाहते हैं। मैं अपना तजुर्बा शेयर करना चाहता हूँ, बहुत अच्छी बात कही उन्होंने, लेकिन मेरा 25 साल का तजुर्बा है तालीमी मैदान में कि लोगों ने, हमारे लोगों ने, हम मुसलमानों ने मज़हब को बहुत अंडर एस्टिमेट किया है। हमारे पास भाई बहनें आते हैं, एक फैमिली में चार भाई हैं, एक फैमिली में तीन भाई, एक फैमिली में दो भाई है, दाखिला लेते हैं, कुछ बच्चे पाँचवीं से आते हैं, कुछ बच्चे आठवीं से आते हैं। अब उसमें से कुछ बच्चे अच्छे होते हैं पढ़ने में और कुछ बच्चे अच्छे नहीं होते हैं, तो जो बच्चा अच्छा नहीं होता है माँ बाप उसको मदरसे में भेजते हैं, पढ़ता नहीं ना मदरसे में जा, और ऐसे बच्चे जब मदरसे में जाते हैं तो वो वहाँ पर जाके और थोड़ा इस पर उनको पढ़ाया जाता है, वहाँ पर मौलाना उनको पढ़ाते हैं, अपने अपने उनके तरीके होते हैं पढ़ाने के, पढ़ाकर उसको फारिग भी कर देते हैं, जब वो आता है समाज में तो एक अलग रूप में उसको ऐसा लगता है कि मैं सजा के तौर पर गया था, मदरसे में मैं सजा के तौर पर गया था, तो वो कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन उसका कायम रहता है जिंदगी भर, और समाज से कहीं ना कहीं उसका एक रिफ्लेक्शन नजर आता है कि ये मौलाना जो है ये मदरसे में गया था एज ए सजा के तौर पर। तो ये टेंडेंसी नाजरीन में चाहता हूँ, मैं तमाम आवाम से ये मशवरा भी देता हूँ और मुअद्दबाना गुजारिश भी करता हूँ कि मजहब को कभी भी अंडर एस्टिमेट ना करें, जो होशियार बच्चा है उसको आप भेजें मदरसे में। बच्चे नाकारा या होशियार हों ऐसा मैं कम से कम मैं तो नहीं मानता डॉक्टर साहब, लेकिन बहरहाल लोग समझ लेते हैं, तजुर्बा है। हाँ, नहीं नहीं, लोग ऐसा समझते हैं। तू पढ़ता नहीं ना, तू मदरसे में जा। मैं आपकी मुखालफत नहीं कर रहा बल्कि उन लोगों की मुखालफत कर रहा हूँ जो समझते हैं, ये हमारा तजुर्बा। हाँ बिल्कुल, उन लोगों की जो लोग ये एनालिसिस देते हैं, बोलते हैं कि हम मुसलमानों की सिचुएशन बदल जाएगी अगर हमारे इतने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कायम हो जाए, अगर हमारे पास ये हो जाए, हकीकत तो ये है नहीं चेंज होने वाली। ये चेंज सिर्फ तब होगी जब जिंदगी के मकसद को पहचानेंगे, अल्लाह की तरफ से दिए हुए उस मिशन को पहचानेंगे, जब उस किताब से ताल्लुक जोड़ेंगे, और वो किताब खुद ये चीज को सिखाती है कि जिससे कि दुनियावी तौर पर भी आदमी एजुकेशन में आगे बढ़ेगा। खजाना है, तो हमारे डायग्नोसिस सही होना बहुत जरूरी है। जैद भाई, मैं थोड़ी चीज एक्चुअली, क्योंकि आपने बहुत अच्छी बात कही किस तरह से मजहब जो है एक फैसिलिटेट करता है एजुकेशन, और उस चीज को हाईलाइट किया, लेकिन कुछ अगर मैं एज एकेडमिशियन देखता हूँ तो मैं देखता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है। हम लोग तो ये चाहते हैं कि मजहब जो है जिस तरह से कुरान और हदीसों में आया है, प्रॉफिट ने किस तरह से लोगों को कहा कि इल्म हासिल करो, क्योंकि मैं रिसर्च करता रहता हूँ और एज ए मुस्लिम मैं भी रिफ्लेक्ट करता हूँ। I don't believe anything unless I believe myself. So what actually I found, the power of religion. लेकिन कहीं ना कहीं वही power of religion is used by a section of the clergy to stop the girl children from going to schools. अब उसको हम कैसे use करें? अगर वो 12वीं class तक पहुंच रही हैं, उनको बोला जा रहा है BA आप बड़ी हो गई, आप ना जाएं घर के बाहर। एक ये भी एक मसला है जो मुसलमानों के सामने खड़ा हुआ, और कभी कभी हम उसको रियलाइज करते हैं, कभी कभी हम उसको इग्नोर कर देते हैं। लेकिन इसको हम किस तरह से टैकल करें जहां पे सेंसिबिलिटी ऑफ रिलीजन और सेंसिबिलिटी ऑफ द क्लर्जी इज आल्सो नॉट हिट। ये रिलीजन की प्रॉब्लम नहीं है, ये कल्चर की प्रॉब्लम है। दैट इज व्हाई रिलीजन कहीं नहीं कह रहा कि तालीम एज अंडरस्टूड बाय सम एग्जैक्टली वो बता रहे हैं। हां, आई लाइक टू से, मैं उन्हीं लोगों के लिए बोल रहा हूं, उन्हीं लोगों के लिए। आई वुड लाइक टू से कि इसके अलग-अलग डाइमेंशंस हैं। एक डाइमेंशन तो ये है कि यकीनन इस्लाम ने तो एनकरेज किया है कि अला कुल्ली मुस्लिम, एवरी मुस्लिम, मर्द हो या औरत हो, तो दोनों आ जाते हैं उसमें। तो ये बात तो इस्लाम ने तो इनकरेज किया है कि इल्म हासिल करना फर्ज है, सिर्फ मर्दों पर ये नहीं कहा, हर मुस्लिम के लिए है। मतलब कोई शख्स जब सबमिट कर दिया अल्लाह के आगे, बिलीव कर लिया, नाउ ही कैन नॉट लेट हिज माइंड स्टैग्नेट। वो माइंड के ताल्लुक से एबिलिटी जो अल्लाह ने दिया है उसके बारे में पूछा जाएगा क्या इस्तेमाल किया, गर्ल्स के ताल्लुक से भी। लेकिन हम ये देखते हैं कि किसी सोसाइटी के अंदर कितनी सेफ्टी मौजूद है हर फेज में। इसका मतलब ये नहीं है कि हम इल्म की इंपॉर्टेंस को, नॉलेज की इंपॉर्टेंस को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि कॉलेजेस में जो कल्चर है कि ये भाई ये बहन जी है, और बताया जाएगा कि ये इस टाइप के जो होते हैं ये बहन जी होते हैं, ये मैडम नहीं हुई। तो मतलब एक टाइप का पर्टिकुलर कल्चर है जिसके अंदर
लोग वैसी टाइप की गर्ल्स को आउट ऑफ प्लेस बताया जाता है जो एक इस्लामिक सिस्टम को फॉलो करती हैं, तो एक टाइप का पीयर प्रेशर होता है कई बार, और ये ऐसे बहुत सारे मसाइल है जो कॉलेजेस में पेश आते हैं, जहां थियोरेटिकली तो हम बात कर रहे हैं कि इस्लाम को फॉलो करो हर स्टेज में, लेकिन कॉलेजेस में बहुत सारे चैलेंजेस हैं जो नौजवानों के सामने आते हैं, अपनी आइडेंटिटी का एक क्राइसिस सामने आ जाता है, का क्राइसिस है, कहीं ना कहीं दूसरे कल्चर से इम्प्रेस होने का एक रिवाज है, और ये लगने लगता है दूसरे कल्चर में, क्योंकि गुनाह जो है वो खूबसूरत होता है और दिलचस्पी अपने अंदर लिए हुए होता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है, तो वो दिलचस्पी है कहीं ना कहीं अट्रैक्ट करती है और आदमी इन्फिनिटी कॉम्प्लेक्स में जाने लगता है। लेकिन मुझे आपकी बात से पॉइंट मिल गया बड़ा अच्छा, और पॉइंट ये है क्या हम स्कूल ड्रॉप आउट लड़कों में हो या लड़कियों में हो, खासतौर पर हम लड़कियों की तालीम की तरफ भी आएंगे, लड़कों में हो या लड़कियों में हो, स्कूल ड्रॉप आउट मुस्लिम कौम में मुसलमानों में होने का कहीं एक सबब ये भी तो नहीं कि हम अपने बच्चे को स्कूल में डाल के बेखबर हो जाते हैं? स्कूल में उसकी हालत क्या है, क्या हम चेक रखते हैं, क्या हम ये देखते हैं रेगुलर इंटरवल्स पे जाके कि हमारा बच्चा स्कूल में क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, टीचर्स के और उसके बाद रिश्ता कैसा है, वो पूरी ईमानदारी से पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा, और टीचर पूरी ईमानदारी से पढ़ा रहा है कि नहीं, क्योंकि आपने कहा टीचर सरकारी है, उस सरकारी टीचर पे भी तो एक अंकुश चाहिए, क्या वो टीचर में वो मोटिवेशन है, ये असबाब में से मैं आप तीनों से ये सवाल कर रहा हूँ, क्या वो पेरेंट्स में वो मोटिवेशन है, क्या वो स्टूडेंट में वो मोटिवेशन है, बिल्कुल बिल्कुल, क्या उन्होंने उस विजन को रियलाइज किया, राइट, उसी से चेक रख रहा हूं। मैं एग्री करता हूं कि एक लापरवाही का जो मैं लापरवाही इसको करूंगा क्योंकि हार्श वर्ड है, कि जब एक बार उसका दाखिला हो जाता है तो माँ बाप के पास टाइम ही नहीं, जो आपने बताया कि एक घंटा उसको निकाल के देना, आप ये कहते हैं कि आप बिजनेस लगा दिए हैं, आप उसको रोज दे रहे हैं 24 घंटे या 12 घंटे, आप कभी एक बच्चों को भी एक घंटे आप निकाल के उनको राह रास्ते पे रखिए ताकि वो जो एक प्रॉपर रूट है उसको वो पकड़ के आगे बढ़ सके, और उसमें क्या होगा, उसमें जो बच्चे हैं वो आगे दूसरे तरफ जाएंगे भी नहीं, और एक जो जिस तरह से हम रिलीजन को एज ए फैसिलिटेटिंग फोर्स हम जिसको मानते हैं वो फैसिलिटेट करेगा और ये आगे बढ़ पाएंगे। जी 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 फारूक साहब, मैं आपके पास आता हूँ, बात आगे बढ़ी है, उससे पहले मैं नाज़रीन से अर्ज करूँ, नाज़रीन ये बहुत खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है और इस गुफ्तगू में अभी अभी जो पॉइंट निकल के आया डिस्कशन से वो ये है कि आपकी जिम्मेदारी यहाँ खत्म नहीं हो जाती कि आपने अपने बच्चे को स्कूल में दाखिल करा दिया, बल्कि यहाँ से जिम्मेदारी आपकी शुरू होती है, और जिम्मेदारी यूं शुरू होती है कि आपको ये देखना है कि आपका बच्चा ठीक वक्त पे स्कूल जाता है कि नहीं जाता है, स्कूल जाता है तो उसकी एक्टिविटीज क्या क्या है, वो ठीक से बीइंग स्टूडेंट परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है, वहाँ टीचर जो हैं वो बीइंग टीचर ठीक से परफॉर्म कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, एक कोरिलेशन बन रहा है कि नहीं बन रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि स्कूली निज़ाम आपके बच्चे की बेदिली का सबब बन जाए, कहीं ऐसा तो नहीं कि वहाँ दो तीन टीचर या छह टीचर या उनका पढ़ाने का तरीका या उनका बात करने का तरीका या उनका डांटने का तरीका और आपके बच्चे की सेंसिटिविटी एक दूसरे के रास्ते में रोड़ा तो नहीं बन रहा है, अगर ये सब कुछ है तो ये आपकी जिम्मेदारी है जिसे आप दूर करेंगे, टीचर्स की जिम्मेदारी नहीं है, बच्चे की जिम्मेदारी नहीं है, अगर इस वजह से आपका बच्चा स्कूल से छोड़ के घर आ जाता है, भाग जाता है, कॉलेज छोड़ देता है, स्कूल छोड़ देता है, तो जिम्मेदारी आप पे आयद हुई, कसूरवार आप हैं, इसलिए अल्लाह के वास्ते आज के बाद इन चीजों पे नजर डालिए, एनालाइज कीजिए और अपने बच्चे के घर से लेके स्कूल तक निगहबान आप हैं, अपनी इस जिम्मेदारी को निभाइए। आइए डॉक्टर फारूक साहब के पास आते हैं, डॉक्टर फारूक साहब अब हम अगले फेज पे आते हैं कि बच्चा जो स्कूल में है और फिफ्थ तक की भी हमने बातें कर ली, ये सारी चीजें हो गई, फिफ्थ से जो टेंथ तक का फेज है जहाँ पर खासतौर पर मुस्लिम बच्चों की मैं बात कर रहा हूँ, जो फिफ्थ से टेंथ के बीच का ड्रॉप आउट है, इसका रीजन क्या है, क्योंकि ये रीजन तो नहीं हो सकता है सिर्फ हर जगह हम अगर बच्चे को ही टारगेट करेंगे तो नहीं चलेगा। अब नहीं, मैं आ रहा हूँ अस्तादा की तरफ, सभी लोग, क्योंकि अभी अभी एक टेस्ट हुआ था टीचर्स बच्चों को, हमने टारगेट अब तक नहीं किया, खासतौर पर उर्दू अस्तादा का हुआ था क्योंकि अभी गवर्नमेंट ने कंपलसरी कर दिया कि अगर आपको टीचर बनना है तो बी एड के बाद या डीएड के बाद जो टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट टीईटी कहते थे टीईटी उसका रिजल्ट उर्दू मीडियम असातिज़ा का 0% रहा और हायर उसका कुछ 10% रहा और हजारों उसमें टीचर्स बैठे थे। तो फिर मैं उसी बात को दोहराऊंगा अपने कि जिस तरह से बच्चे को जो बच्चा नाकार रहा था उसको मदरसे में भेज दिया जाता है, उसी तरह से जब ग्रेजुएशन के बाद आदमी को कुछ सुझाई नहीं देता, ग्रेजुएट को जब कुछ सुझाई नहीं देता देखता है कि अब ना वो कोई गवर्नमेंट का जॉब हासिल कर सकता है ना कोई और अच्छी पोस्ट पर जा सकता है, जब कुछ नहीं बन पाता है तो टीचर बन जाता है, अब उसके अंदर वो तमाम बुराइयां आ गई। मेरा जाती ख्याल ये है कि टीचर को अंदर से भी टीचर होना चाहिए, मैं अगर अंदर से टीचर नहीं रहूँगा तो मैं मेरे बच्चे को कैसे बोलूँगा, मेरे तालिबे इल्म को मैं कैसे बोलूँगा कि तू सिगरेट मत पी, अगर मैं खुद ही सिगरेट पीता हूँ, अगर मैं खुद ही गुटखा खाता हूँ। अब मैं एक स्कूल का ताज़ा वाक्य बताता हूँ कि वहाँ बच्चा जो एक टॉयलेट में सिगरेट पीता हुआ पकड़ा गया, अब उसको बुलाया गया, उसको सजा दी गई, उसी के लॉन्ग रिसेस के बाद या शॉर्ट रिसेस के बाद उसी बच्चे का जब बस्ता जब उसका जांचा गया
तो उसमें से गांजा भी निकला। हमारे बच्चों को एक तरह से मैं समझता हूँ, अगर हम इंक्वायरी करेंगे किसी आला पैमाने पर, तो हमारे बच्चों को एक इस तरह से करियर के तौर पे भी इस्तेमाल कर रहे हैं कि मालूम है कि पुलिस को जो है वो बच्चों पर शक नहीं होगा, तो बच्चों के बस्ते में वो लोग इस तरह की मंशियात डालकर सप्लाई करते हैं। टीचर के नॉलेज में ये बात आ रही है कि इस तरह से बच्चा सिगरेट पी रहा है, सिगरेट पीने का जब उसकी और इंक्वायरी की जाए। मैं यहाँ पूछना ये चाह रहा हूँ कि उस बच्चे के बस्ते में गांजा किसने रखा, किसने रखा? अभी मैं वही अंदाजन बता रहा हूँ, मेरा ख्याल ये है कि हो सकता है उस गांजा बेचने वाले ने रखा हो, या हो सकता है बच्चा सिगरेट पीते पीते गांजे की लत लग गई हो, तो बच्चा खुद ही खरीदा हो। बच्चा तो कभी मानता ही नहीं है, चोर तो कभी चोरी कबूल करता ही नहीं, बच्चा बोलता है मेरा गांजा है ही नहीं, किसी और ने दुश्मनी से रख दिया। माँ बाप भी अगर ये बोलते हैं, माँ बाप भी अगर ये बोलते हैं कि हमारे बच्चे का नहीं है। डॉक्टर साहब, बच्चे के अगर हम माइनोरिटी ऑब्जर्व करें, बच्चे के बस्ते में गांजा वही आदमी रख सकता है जिसके कांटेक्ट में बच्चा ज्यादा से ज्यादा हो, वही मैं कह रहा हूँ। आप हो या टीचर हो, मैं नहीं, वो अगर ऐसे माहौल से आ रहा है जहाँ पर ये गांजा बिकता हो, तो गांजा वहाँ खरीद भी सकता है बच्चा, या उसको लत लगाने से एमडी बेचा जा रहा है, इतना गांजा मिला को इस तरह से एमडी बेचा जा रहा है, उस तरह से पहले उसको मुफ्त में दिया जाता है। एमडी में मान लूंगा, लेकिन गांजा जैसी चीज, हम बात कर रहे हैं उस क्लास की, उन स्कूलों की, जहाँ माँ बाप बच्चों को पढ़ाने के लिए माशी तौर पे हैसियत नहीं रखते, वो बच्चे इतना गांजा खरीद के कैसे रखेंगे? बच्चा चोरी करता है सर, बच्चा माँ बाप की जेब से पैसा चोरी करके गांजा खरीदता है जब उसको लत लगती है। कुछ चीजें हैं जिसको हमें पॉजिटिवली देखना पड़ेगा, और 1-2% जो है कुछ चीजें चलती रहेगी, एक्सेप्शंस को हम रूल ना बनाए। हाँ, हमें क्या करना चाहिए? एक तो चीज ये है कि आप बहुत अच्छी बात की तरफ सर, टीचर के हवाले से बात किया, इशारा किया आपने, टीचर को इतना लेना चाहिए कि बच्चे के, टीचर एक्चुअली एक रोल प्ले कर रहा है, जिसको मॉडल होता है, टीचर तो रोल मॉडल होता ही है बच्चों के। टीचर्स को भी, जब मैंने वर्ड यूज किया था सरकारी टीचर से मुलाकात होती है, तो सरकारी टीचर इज नॉट एक्चुअली अलोन ह्यूमन बीइंग, ही इज कंडीशनड बाय द पॉलिसी एंड एनवायरनमेंट, तो उसको हमें समझना पड़ेगा टीचर किस माहौल में काम कर रहा है, वो भी एक इम्पॉर्टेंट चीज है। लेकिन कुछ चीजों पे और आऊंगा मैं, जो आपने बात कही, एक जो मुस्लिम इलाके हैं अगर आप उसको देखें, मैं कुछ स्टडी कर रहा था, वहां पे पाया कि छोटे छोटे घर हैं जिसमें 10-10 लोग रहते हैं, 10x10 में, अब बच्चा पढ़ने को ले भी अगर बैठे तो कहां पढ़ेगा? अब सोल्यूशन क्या निकला, कुछ लोगों ने क्या किया, वो मैदान है वहां पे ले जाकर के कुछ जैसे गाय बैल के लिए हम बनाते हैं शेड, वैसे शेड बना के रखा है, बच्चे रात को वहां पढ़ रहे हैं। कुछ चीजें हैं जो गवर्नमेंट को भी करनी पड़ेगी, कम्युनिटी को भी करनी पड़ेगी, और क्योंकि जो कंडीशन है मुसलमानों की वो किसी हद तक जिम्मेदार है कि किस तरह से बच्चे परफॉर्म करते हैं, क्योंकि घरों में पढ़ने की जगह नहीं है, बाहर माहौल नहीं है, तो वो भी एक हिस्सा है उसका। जैद भाई, आपकी तरफ मैं आता हूँ, और सवाल मेरा आपसे ये है कि ये हमने स्टूडेंट्स के हवाले से बहुत सारी बात की, ये जो टीचर नाम की कौम है, इसकी क्या जिम्मेदारी है? देखिए, एक्चुअली बात यह है कि हमने पेरेंट्स की बात की, हमने सोसाइटी की बात की, लेकिन ये पूरा सिनेरियो बहुत बदल सकता है अगर सिर्फ टीचर्स अपने मकसद को समझ लें। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैं एक हदीस सिर्फ बताऊंगा, सुनन अबू दाऊद में सही सनद से है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जो खैर का रास्ता बताता है उसे करने वाले जितना अजर मिलेगा। तो जैसे टीचर अगर कोई भी अच्छी चीज सिखा रहा है अपने स्टूडेंट्स को, और स्टूडेंट्स वो चीज सीख गए उस टीचर से, कल जाके जिंदगी में वो अच्छी चीज पर वो स्टूडेंट्स चलते हैं, लेकिन वो अजर की एक कॉपी टीचर को मिलेगी, मेहनत की स्टूडेंट ने, लेकिन जितना वो कमाएगा उतना उसके टीचर के खाते में जाएगा ऑटोमेटिकली, मतलब जितनी सैलरी उसे मिलेगी उतनी सैलरी ऑटोमेटिक टीचर को मिलेगी आखिरत। और कमाल की बात है कि हर साल एक बच्चा एक सैलरी कमाएगा, और टीचर अगर क्लास में 100 बच्चे हैं तो 100 सैलरी, हर साल के जमा भी होंगे, हर साल बच्चा बदलता है। इतना अजर आप किसी और प्रोफेशन में कमाने की कोशिश करिए, और ये प्रोफेशन को लोग कम समझते हैं। तो हकीकत बात यह है कि अगर इसमें टीचर अपने इस मकसद को समझ जाए और इल्म का एक जज्बा वो स्टूडेंट्स में पैदा करें। सर, मैं चाहता ही हूँ कि आप हमारे टीचर्स को ये बताएं कि इस्लामिकली हमारे टीचर्स की जिम्मेदारी है क्या। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, कुल्लुकुम मसूलुन अन रैयतिही, तुम सब के सब को अपने मातहतों के बारे में पूछा जाएगा। अब प्रिंसिपल साहब ने तो नहीं पूछा सपोज, या जितना पूछ सका उतना पूछा, हो सकता है टीचर ने जवाब भी दे दिया, लेकिन कयामत के दिन अल्लाह ताला मातहतों के बारे में पूछेगा, मतलब उस टीचर से अपने स्टूडेंट्स के ताल्लुक से पूछेगा कि तुमने इन स्टूडेंट्स के साथ क्या किया, ये एक अमानत थी तुम्हारे पास, ये कौम की अमानत थी जो तुम्हारे पास लोगों ने भेजा था, अब तुम्हारी जिम्मेदारी थी कि तुम सिखाओ। अब टीचर के लिए बहुत जरूरी है कि स्टूडेंट्स को एक नेचुरल लर्नर बनाए, मोटिवेट करें स्टूडेंट्स को, इल्म हासिल करने की तरफ एनकरेज करें, ना कि सिर्फ रट्टा मारने की तरफ लेकिन समझने की तरफ, कंसेप्ट अंडरस्टैंड करने की तरफ। और मेरा ये मानना है कि अगर टीचर ने पॉजिटिवली मोटिवेट कर दिया उस स्टूडेंट को, तो वो स्टूडेंट जाकर खुद अचीव करेगा चीजें। स्टूडेंट्स खुद नेचुरली लर्नर्स होते हैं, अगर स्टूडेंट्स को मोटिवेट कर दिया जाए, कि जैसे मैं तो जानता हूं कि एक पर्टिकुलर टीचर के बारे में, और ऐसी बहुत सारी मिसालें हमारी सोसाइटी में जो कॉपी भी की जा सकती है, कि किस तरह से टीचर स्टूडेंट का बेस्ट फ्रेंड बन सकता है, कैसे स्टूडेंट्स के साथ वो बात करके अपनी तरफ से अगर एक स्वीट भी देता है कि आज जो सही जवाब देगा मैं उसे पेन देने वाला हूं,
یا اسے یہ سویت دینے والا ہوں اور مینجمنٹ اگر اپنی طرف سے کوئی ایک سیکرٹ بجٹ ٹیچرز کو دے دیں کہ دیکھیے یہ انکریج کرنے کے لیے اسٹوڈنٹس کو. اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹیچرز کے ہاتھ میں چھڑی ہوتی ہے اور وہ چھڑی جتنی ڈی موٹیویٹنگ چیز کوئی نہیں ہوتی. اگر مار پیٹ کر کے سچ مچ موٹیویٹ ہو جائے گا وہ بچہ اور ایک نیچرل لرنر بن جائے گا, یہ ہماری تھنکنگ ہے, تو یہ تھنکنگ بالکل غلط ہے. میں نے ٹیچر کے ساتھ کئی بار یہ سبجیکٹ ڈسکس کیا, میں نے کہا کہ دیکھیے مارے بغیر کیسے موٹیویٹ کر سکتے ہیں, کیسے آپ کے کلاس کے ڈسپلن کے پرابلمس کو سالو کر سکتے ہیں, کیسے موٹیویٹڈ لرنرز کریٹ کر سکتے ہیں. اسٹوڈنٹس میں ایک نیچرل بات ہوتی ہے کہ وہ سیکھنا چاہتے ہیں, انلیس وہ جذبہ کہیں توڑ دیا جائے, کہیں پہ وہ جذبہ ڈائیورٹ ہو جائے, دوسری چیزوں میں چلے جائے, تو وہ نیچرل لرنر نہیں رہ پاتے. میں نے اپنے خود کے بچوں میں تو یہ کیا تھا کہ میں نے اپنے 3 بچوں کو ڈائریکٹلی اسکولنگ سسٹم سے ہی نکال دیا اور ہم نے 1st standard سے 10th standard تک ہوم اسکول کیا بچوں کو, میں نے اپنی وائف کو, کہ گھر ہی میں پڑھیں اور گھر میں پڑھ کے ڈائریکٹ NIOS سے ایگزام دیں. لیکن مقصد یہ تھا کہ اسکول کے اندر کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک پرٹیکولر سلیبس ہے, بس اتنا ہی پڑھنا ہے. اب علم کا جذبہ جب بڑھا دیا جائے تو بچہ اس سے زیادہ پڑھنا چاہتا ہے کئی بار, اور جب زیادہ پڑھنا چاہتا ہے تو سلیبس میں روک دیا جاتا ہے کہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتے ہیں, تم اتنا ہی پڑھو گے, اس کے آگے نہیں پڑھ سکتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ کوئی اگر زیادہ انٹیلیجنٹ ہے تو اسٹیگنیٹ کرے گا, یا کوئی ویک ہے تو اس کو بہت اسٹرگل کرنا پڑے گا. تو نیچرل سسٹم یہ ہے کہ بھائی سیکھو, اپنی اسٹینڈرڈ نہیں, اس سے اور آگے تک سیکھنا ہے, سیکھو علم حاصل کرنے کے لیے, نالج کے لیے. اقرا چل رہا ہے, اقرا چل رہا ہے, پڑھو پڑھو پڑھو. لیکن وہ ایک ایکسپشن بات ہے, نارمل بات یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سسٹم ہے وہ سسٹم کے اندر بہت ساری اچھائیاں ہیں اور بہت سارے امپروومنٹ لایا جا سکتا ہے انشاءاللہ. اور ناظرین مبارکباد آپ کو اس خوبصورت اور دلچسپ گفتگو کا حصہ ہونے کے لیے. آپ سب لوگوں میں موجود ٹیچرز, اساتذہ, استادوں سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جتنی ذمہ داری ایک بچے کے بننے اور بگڑنے میں ماں باپ کی ہوتی ہے, تقریباً اتنی ہی ذمہ داری ایک استاد کی بھی ہوتی ہے. اللہ کے واسطے خیال رکھیے کہ وہ بچہ جو آپ کے گائیڈنس میں پڑھ رہا ہے, جو آپ کی ٹیچنگ میں پڑھ رہا ہے, اس کے آنے والے وقت کے ذمہ دار آپ ہیں. کل وہ اگر اچھا آدمی بنے گا تو آپ اپنی پیٹھ خود تھپتھپائیں گے, کل اگر وہ برا آدمی بنے گا تو آپ یقین کیجیے کہ آپ کی پیٹھ کے پیچھے لوگ آپ کو برا کہیں گے. یاد رکھیے کہ آپ ٹیچر ہیں اور آپ کی اہمیت, آپ کی حیثیت ایک بچے کے لیے ایک باپ کے یا ایک ماں کے جیسی ہے, اور آپ کو اپنی ذمہ داری کو سمجھنا ہے اور نبھانا ہے. آئیے ہمارا آخری سیگمنٹ ہے ڈاکٹر فاروق صاحب, آخری سیگمنٹ میں ہم بات کرتے ہیں, ہم نے اسکولنگ کی بات کر لی, ہم نے 5th to 10th 11th تک کی بات کر لی, اب ہم کالج کی بات کرتے ہیں. یہ کالج جو ہے عام طور پہ یہ اردو اور انگریزی کے حوالے سے جو ہم بات کرتے ہیں, یہ اردو اسکول, یہ پبلک اسکول, یہ پرائیویٹ اسکول وغیرہ وغیرہ, یہ چیزیں تقریباً کالج لیول پہ پہنچتے پہنچتے کم ہو جاتی ہیں, اور کم ہونے کے بعد اگر کالج سرکاری ہیں بھی تو وہ دوسرے پرائیویٹ کالجز جیسے نظر آنے لگتے ہیں. لکیلی ابھی تک ہندوستان میں ایسا ہے. کالج کے لیول پہ ہمارے یہاں ڈراپ آؤٹ کیوں ہے؟ میجر ریزن جو ہے, جو میں نے پہلے کہا تھا کہ کہیں نہ کہیں جو پارٹیکولرلی اگر مسلم کمیونٹی کا آپ دیکھیں گے, کیونکہ ہم لوگ بات زیادہ تر وہی کا بات کر رہے ہیں, جو میرا اپنا خود کا اسسمنٹ ہے کیونکہ میں کالج خود لاسٹ 16 years سے جڑا رہا ہوں, جو مجھے لگا کہ کالج سے پارٹیکولرلی مسلم جو ورناکولر میڈیم سے آتے ہیں, ورناکولر میڈیم سے بہت سارے اور لوگ بھی آتے ہیں, لیکن ان میں کیا ہوتا ہے, ایک پاسبلٹی ہوتی ہے ان کا, ایک فائنینشیل انکریجمنٹ, کہیں نہ کہیں اسکالرشپس ہوتی ہیں. ابھی مسلم کے پوسٹ سچر کے بعد کچھ نہ کچھ شروع ہوا ہے جس میں ریٹینشن ریٹ ہے, لیکن پارٹیکولرلی میں مہاراشٹرا کے سندرب میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جو 46% جو یہاں کی پاپولیشن, جو بچے ہیں جو اس اردو اسکولوں میں جاتے ہیں, جب وہ کالجز میں آتے ہیں ان کے لیے بہت ہی مشکل کا وقت ہوتا ہے, جب بڑا چینج اوور ہوتا ہے, اور جب آپ انگلش یا مراٹھی میڈیم کو سیکھنا شروع کرتے ہیں, آپ کو ایک سوسیولوجی کا کنسپٹ ہے, ایک فیملی کا کنسپٹ ہے, یا ایک کوئی ریفلیکسیویٹی کا کنسپٹ ہے, جب آپ کو اس کو پڑھنا پڑے. اگر یہ ذمہ داری سرکار پہ یا سرکاری اسکولوں پہ یا سرکاری نظام پہ آیا ہے تو کیا ہمارے اردو اسکولوں پہ نہیں ہے کہ وہ یہ تیاری کرائیں کہ یہ مشکل وقت آنے والا ہے ان کو, ہم کو معلوم ہے؟ یہی میرا مقصد ہے, یہی کہنے کا کہ ان اردو اسکولوں کو کس طرح سے ہم گیئر اپ کریں کہ وہ جو چیلنج بچے فیس کر رہے ہیں وہ فیس نہ کریں. کیونکہ اسکولوں کو تو معلوم ہے ہمارے بچوں پہ یہ وقت آنے والا ہے, یہاں سے نکل کے جائیں گے تو یہ کیا کریں گے, تو کم سے کم وہ لوگ اتنی گرومنگ تو کریں ان کی اسکلس کو یہاں تک تو بڑھا کے لے کے آئیں کہ وہ جب جائیں تو ان میں سے کچھ بچے, پورے بھی نہ صحیح, تو کچھ بچے کم سے کم ان چیلنجز کو قبول کر سکیں اور ان میں کمپیٹ کر سکیں. اور کئی چیزوں پہ کئی اسکالرس نے کہا ہے, رفیق زکریا صاحب بھی تھے, انہوں نے کئی پہلو پہ لکھا ہے, اس میں ان کے بہت چیزوں سے میں اتفاق رکھتا ہوں. انہوں نے یہ کہا تھا کہ کہیں نہ کہیں اردو کو, جو آپ اردو اسکول چلا رہے ہیں, آپ 10th تک پڑھائیے اردو میڈیم میں, 11th 12th کہیں اردو کو آپ سبجیکٹ بنا دیجئے, انگلش کو لے آئیے آپ یا مراٹھی کو لے آئیے, کیونکہ اگر تعلیم, ایک تو یہ ہے کہ خود آپ تعلیم کو تعلیم حاصل کرنے کے لیے کریں, ایک مقصد یہ ہے جس کو آپ روزی روٹی سے نہ جوڑیں, دوسرا اگر آپ مارکیٹ سے اور اسٹیٹ سے جوڑ رہے ہیں تو آپ کے لیے کوئی چارہ نہیں, آپ کو سیکھنا پڑے گا جو سکہ رائز الوقت ہے,
वही आपको तो ट्रेन है, बाजार में आना है तो ट्रेन, अदरवाइज आपको एक्सक्लूजन में रहना पड़ेगा। सिखाई जानी चाहिए, इसमें कोई शक नहीं, कोई डाउट नहीं। मतलब ये बड़ा अहम सवाल है और इस पे एक अलग से पूरा का पूरा डिबेट किया जा सकता है कि उर्दू सिर्फ एज अ लैंग्वेज पढ़ी जाए या उर्दू एज अ मीडियम पढ़ी जाए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इस पे अलग से इंशाल्लाह बात करेंगे। कॉलेज के हवाले से हमारी बात हो रही है, डॉक्टर साहब मैं जानना ये चाहता हूँ कि ये जो कॉलेज की हद तक आते आते बच्चों का ड्रॉप आउट है, कहीं उसका रीज़न ये तो नहीं कि जिस माहौल के हमारे मुस्लिम बच्चे हैं वो ये देखते हैं कि उनके आसपास उनके बहन भाई हैं, उनके अड़ोस पड़ोस हैं, उनके दोस्त अहबाब कमाने लगे हैं, खाने लगे हैं, उनके हाथ में पैसा आने लगा है, कोई मैकेनिक है, कोई रिक्शा चलाता है या कोई दुकान चलाता है या कोई नौकरी करने लगा या कोई कॉल सेंटर पे है और पैसा कमा रहा है, अच्छी शर्ट पहनता है, अच्छी पैंट पहनता है और मैं नहीं पहन पा रहा हूँ, मुझे कॉलेज जाना पड़े, कहीं ये रीज़न तो नहीं है? नहीं नहीं, मैं इसको थोड़ा सा और वाजे करना चाहूँगा, वजाहत चाहूँगा मैं इसकी कि हमारे वहाँ जो है पहली से लेकर दसवीं तक उर्दू मीडियम स्कूलों में उर्दू पढ़ाई जाती है, तमाम मजामीन उर्दू में पढ़ाए जाते हैं सिवाय हिंदी मराठी और अंग्रेज़ी के, और उसके भी मयारी असाज़ा की कमी है जो कि मैं पहले ही बता चुका, इंग्लिश पढ़ाने वाले मयारी असाज़ा हमारे पास बहुत ही कम है, खाली नज़र आएंगे। अब जो बच्चा पहली से लेकर दसवीं तक उर्दू मीडियम में उर्दू तो पढ़ ही रहा है लेकिन वो तारीख भी उर्दू में पढ़ रहा है, वो शहरियत भी उर्दू में पढ़ रहा है, वो जुग्राफिया भी उर्दू में पढ़ रहा है, वो माशियात भी उर्दू में पढ़ रहा है, यहाँ तक कि वो हिसाब और साइंस भी उर्दू में पढ़ रहा है, अचानक उसका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, ये आप नोट कर लीजिए, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन उसका चेंज हो जाता है, छः महीने तक तो उसको लेक्चर समझ में ही नहीं आता, लेक्चरर उसको क्या पढ़ा रहा है इस डर से, इस खौफ से कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है, लोग मजाक उड़ा रहे हैं, साथी मजाक उड़ा रहे हैं, वो ऐसा से कमतरी का शिकार हो जाता है और उसी ऐसा से कमतरी की वजह से वहाँ ड्रॉप आउट्स होते हैं। तो आप ये नोट कर लीजिए कि सबसे बड़ी वजह जो है मुस्लिम बच्चों का ऐसा से कमतरी है, उसका इलाज ये है कि आप उन बच्चों के लिए जो बच्चे पहली से दसवीं तक पढ़ रहे हैं अभी कॉलेज में जाने वाले हैं, पूरा समाज, वालिदैन भी, टीचर भी, मैनेजमेंट भी, सारी चीज़ें, सारे फैक्टर्स, उनको इस तरह से तैयार करेंगे जब वो छुट्टियां होती गर्मी की उनके लिए स्पेशल क्लासेस का इंतजाम करें ताकि वहां पर वो इतना तो इंग्लिश समझ सके कि वो क्या बोल रहा है लेक्चरर वो तो समझे। ये बिल्कुल हमारा आखिरी सेगमेंट है और हम इंतहाई वक्त के इंग्लिश मीडियम के लिए इनको तैयार कीजिए और कॉलेज इंग्लिश मीडियम में, जी जी हम कॉलेज से उर्दू मीडियम में बच्चा पढ़े। वक्त के खात्मे की तरफ गामजन है, आ रहे हैं और आपसे मैं आखिरी मैसेज भी लूंगा, उससे पहले जैद भाई की तरफ आता हूँ कि जैद भाई एक बड़ी अच्छी बात इन्होंने उठाई है और वो ये कि हमारे बच्चे जो है वो मीडियम की वजह से फंस के रह जाते हैं, यानी वो कहीं ना कहीं अलजबरा और ज्योमेट्री के बीच फंस जाते हैं, वो एक अलजबरा पढ़ते आ रहे थे अचानक उन्हें मालूम हुआ इस चीज़ का नाम, 10th 12th के लेवल पे आते हैं तो अचानक उनको पता चलता है कि नहीं ये तो अलजबरा नहीं है जैसे ज्योमेट्री कहते हैं, वो आ जाते हैं। तो क्या ये कॉलेज ड्रॉप आउट का रीज़न ये है, अगर है तो इसका हल क्या है? देखिए हम देखते हैं जो बात इन्होंने बताई, मैं दोनों की बातों से बिल्कुल सहमत हूँ और इंग्लिश लैंग्वेज को कवर करना बहुत बेहद जरूरी है, इस बात की इंपॉर्टेंस सिर्फ कहीं नहीं बल्कि अमली तौर पर की जानी चाहिए, मिशन के तौर पर। लेकिन मैं इस ताल्लुक से दो और बातें ऐड करना चाहूंगा। जी जी। एक बात तो ये है कि एक एम्प्लॉयमेंट सिनेरियो मुस्लिम्स के लिए थोड़ा ब्लीक है, गवर्नमेंट जॉब्स में सिर्फ 2% मुस्लिम्स को मिल पाता है मौका। उसी तरह हम देखते हैं कि कई सारे IAS IPS लेवल पर बहुत ही कम मुस्लिम इन्वॉल्वमेंट है। अब वो टाइप का मोटिवेशन नहीं मिल पाता क्योंकि गवर्नमेंट जॉब्स में मामला ऐसा है कि कई सारी दूसरी कम्युनिटीज़ को एक अच्छा रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है और वो रिप्रेजेंटेशन मुस्लिम्स को नहीं मिल पाता। साथ साथ में आपने ये बात तो अभी इंट्रोडक्शन में मैंने जो बताई थी कि हमारा एजुकेशन सिस्टम ऐसा है कि ग्रेजुएशन करने के बाद भी जॉब मिलने के चांसेस डिफिकल्ट रहते हैं क्योंकि कई सारी नेसेसरी कैपेबिलिटीज नहीं पैदा हो पाती है। यहां तक आके कई इंटरव्यूज में लोग बताते हैं और जो कई सारे कॉर्पोरेट्स ने एक्सपीरियंस किया है कि अभी करंटली अच्छा मैन पावर फिलीपींस वगैरह से मिल जाता है लेकिन इंडिया में क्वालिफाइड मैन पावर 3000 वैकेंसीज फिल करनी है तो उनके लिए ऐसा होता है कि इंडिया जितनी बड़ी पॉपुलेशन होने के बावजूद कोई कंपनी को 3000 वैकेंसीज फिल नहीं हो पाती, बहुत बड़ा मुश्किल मामला हो जाता है। यहां तक आके सिंपली रीड करके अंडरस्टैंड कर पाना, ये चीज में भी प्रॉब्लम्स मिलते हैं। तो जब ये रियल सिनेरियो है तो हम मुस्लिम्स को ये करना चाहिए, अपना रियल फोकस लर्निंग पे लाना चाहिए कि कैसे हम सीख सकते हैं, कैसे हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं, और जब रियल फोकस वो हो जाएगा तो इंसान आसपास के माहौल से डिस्टर्ब नहीं होगा। भले ही उसको वक्ती तौर पे नहीं समझ में आ रहा, ही हैज टू स्ट्रगल और वो नहीं होना चाहिए था, लेकिन जिस किसी हाल में कोई है, ही हैज समथिंग जो अगर उसका फोकस क्लियर है तो वो उन सालों में आसानी से कवर कर सकता है। हम ये देखते हैं कि जो चीज के ताल्लुक से मैं बहुत कंसर्न्ड हूं वो ये है कि कॉलेज पहुंचने के बाद जो एक विजन मैंने आपके सामने और लोगों के सामने, नाज़रीन के सामने रखा था कि उन्हें ये चाहिए कि वो कुरान से ताल्लुक जोड़े। अब वो कॉलेज के माहौल में जब पहुंचता है तो वहां जाके देखता है कि एक अलग ही कल्चर होता है, एक अलग ही माहौल होता है, इंटरमिंगलिंग होती है। हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सुनन अबू दाऊद की सही हदीस है कि जब एक मर्द और औरत कहीं अकेले होते हैं तो तीसरा वहां शैतान होता है। अब यहां पर एक इंटरमिंगलिंग का माहौल, जहां पर कुरान ने सिखाया यगुद्दु मिन अबसारिहिम, अपनी नजरों को नीची करो, सूरह नूर सूरह 24 आयत नंबर 30। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एक ओपन माहौल होता है जो स्कूल के अंदर थोड़ा प्रोटेक्टेड होता है,
स्कूल के टाइम पर जो टीचर जो होता है कई बार एक मेंटर का काम करता है, कई बार एक टीचर जो है वो थोड़ा कंसर्न्ड होता है, फिक्रमंद होता है, यहाँ पे कॉलेजेस में लेक्चर्स बंक करो, मिस करो, एंजॉय करो, एंटरटेन करो, एग्जाम से थोड़े टाइम पहले पढ़ लो, कैसे कैसे करके पास हो जाओ, कॉपिंग वगैरह जो होती है वो एक अलग बात है। तो हम देखते हैं इसी का एंड रिजल्ट वहां पे हमें फाइनली जॉब सिनेरियो में दिख रहा है। अब यहां पर एक मुस्लिम बच्चा भी है तो हम उसे ये कहते हैं कि डोंट लूज फोकस, आप एक ईमान वाले हो, आपने अल्लाह पे ईमान लाया है, आपने आखिरत पे ईमान लाया है, आपको जो आइडियल सही जानते हो आप और मानते हो वो आइडियल को छोड़ना नहीं, और वो चीज को सही मानकर यू बी योरसेल्फ, और किसी की कही हुई बात या लोगों की चीजों पर नहीं आना है बल्कि खुद ट्रेंड सेटर बनना है। व्हेन अ पर्सन इज अ बिलीवर ही इज अ लीडर, उसके अंदर एक लीडरशिप होती है, वो लोगों के लिए ट्रेंड सेट करेगा ना कि लोगों के ट्रेंड्स को फॉलो करे। तो हम यहां ये देखते हैं कि यहां पे मोबाइल है और मोबाइल से जो लिबरेशन आ गया और जो आज मटेरियलिज्म आ गया है, और साथ साथ में हम देखते हैं कि यहां रीडिंग तो है लेकिन वो मॉरल्स वाला सिस्टम नहीं है, जहां पे इस्लाम भी साथ में सिखाया जाए या दीन का भी कनेक्शन हो, वो चीज छूटने लगती है। तो यहाँ पे वो रूट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जैद भाई, मैं आपको बीच में रोक रहा हूँ, प्रोग्राम बिल्कुल खात्मे के एकदम करीब है। मैं तीनों मेहमानों से ये चाहता हूँ एक मैसेज टू द ऑडियंस, तालीम के हवाले से मुसलमानों को एक पैगाम कि वो किस तरह अपने तालीमी मसाइल को दूर करके बच्चों को आगे बढ़ाएं। आपसे शुरू करते हैं। मैं कहीं ना कहीं लोगों को ये बताना चाहूंगा और पार्टिकुलरली गवर्नमेंट को, क्योंकि इसमें किसी भी कौम के डेवलपमेंट में, किसी के देश के डेवलपमेंट में, किसी सेक्शन के डेवलपमेंट में गवर्नमेंट का बहुत अहम रोल होता है। और दो तीन चीजें हैं, एक तो पहली है कि एम्प्लॉयबिलिटी जो है मुसलमान बच्चों की बहुत कम है जो एजुकेटेड हो जाते हैं, उसको कहीं ना कहीं वो स्किल डेवलपमेंट से जोड़ना पड़ेगा और गवर्नमेंट बहुत अहम रोल प्ले करना चाहेगी इसमें और उसको करना चाहिए। दूसरा है कि कहीं ना कहीं मुसलमानों को ये एहसास दिलाना होगा गवर्नमेंट को कि उनके लिए भी एक रिटर्न फ्रॉम एजुकेशन इज पॉसिबल, क्योंकि वो रिटर्न जब तक वो नहीं देखेंगे तब तक नहीं होगा। और इसके लिए गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं मुसलमानों को जॉब मार्केट में स्पेस देना पड़ेगा जैसे दूसरी पिछड़ी कौमों को दिया हुआ है। गवर्नमेंट को सोचना होगा मुसलमानों की तालीम के हवाले से, और मुसलमान को गवर्नमेंट को यह एहसास दिलाना होगा कि तालीम में भी हमारी हिस्सेदारी है। आइए डॉक्टर फारूक साहब के पास चलते हैं। डॉक्टर फारूक साहब, आपका मैसेज। हमने अपनी पूरी गुफ्तगू में ट्रस्टी को भुला दिया था, ट्रस्टीज को, हमारे जो इदारों के ट्रस्टीज हैं उनको, मैं उनको उनके लिए पैगाम देना चाहता हूँ। और ये पैगाम तमाम लोगों के लिए, तमाम देखने वालों के लिए भी है कि अपने इदारों को करप्शन और डोनेशन से पाक करें। हमने देखा है कि बड़े बड़े ट्रस्टीज, बड़े बड़े मिनिस्टर्स जिनके इदारे हैं, वो भाषण देने के वक्त तो बड़ी बड़ी बातें बोलते कि आओ तालीम हासिल करो और पढ़ो, लेकिन जब बच्चे हमारे जाते हैं उनके पास, हमारे मुस्लिम इदारों के ट्रस्टीज भी, तो वो 15 लाख 20 लाख मेडिकल के लिए, इंजीनियरिंग के मांगते हैं। तो मैं उनसे मुअद्दबाना गुजारिश करता हूँ कि अगर आपको कौम की खिदमत वाकई करनी है तो अपने इदारों को करप्शन से और डोनेशन से पाक करें। क्या बात है। ज़ैद खालिद पटेल साहब, आपका मैसेज। मैं कुरान की एक आयत बताना चाहता हूँ, सूरह रौद में है, सूरह 13 आयत नंबर 11। अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नल्लाहा ला युगैरु मा बिकौमिन हत्ता युगैरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह किसी कौम की हालत को तब तक नहीं बदलेगा जब तक वो लोग अपने खुद के हाल को ना बदल लें। तो ये हाल नहीं बदलने वाले, बस बातें करते रहो जितनी बातें करना है। यहाँ पे तब ये बात बदलेगी जब इस चीज का एहसास दिल में आए, और एहसास आने के साथ साथ हम सब, चाहे जो कोई आप क्यों ना है, चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप पेरेंट हैं, चाहे आप टीचर हैं, चाहे आप मैनेजमेंट है, चाहे आप सोसाइटी में रहने वाले एक इंसान है जो महसूस कर रहा है, आपको अल्लाह ताला ने जो कोई बनाया है हम सबके लिए बहुत बहुत जरूरी है कि हम इस चीज का सोल्यूशन का हिस्सा बने। और सोल्यूशन तभी मिल सकता है जब तक हम वापस ना लौट जाएं अपने उस जिंदगी के मकसद पर जो अल्लाह ने अपने आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए सारे इंसानों को बताया, जिस पर हमने ईमान लाया है, जिससे कामयाबी वो अर्ली जनरेशन के मुसलमानों को मिली कि जब यूरोप डार्क एजेस में था तब मुसलमानों में बड़ी बड़ी डिस्कवरीज हो रही थी। आज फिर एक बार एक ट्रेंड सेट करने की जरूरत है। ये जो एजुकेशन के मामले में जो इतने सारे प्रॉब्लम्स मिलते हैं, वो प्रॉब्लम्स में हम मुस्लिम्स को लाइट बेरर बनने की जरूरत है। जो पिछड़ा हुआ तबका है, वो पिछड़े हुए तबके को मैं लीडर बनने की बात कह रहा हूँ इस मैसेज में। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि कहने से ज्यादा हम सब इस बात को महसूस करें और महसूस करके इस चीज के ताल्लुक से आगे बढ़कर सोल्यूशन का कुछ ना कुछ हिस्सा बनने की हम सब कोशिश करें। सोल्यूशन का कुछ ना कुछ हिस्सा बनने की हम लोग कोशिश करें। नाजरीन, आइए मैं आपकी तरफ से शुक्रिया अदा करूँ शाबान साहब का, डॉक्टर फारूक रहमान साहब का और ज़ैद खालिद पटेल साहब का इतनी खूबसूरत गुफ्तगू करने के लिए, तालीम और मुसलमानों के तालीमी मसाइल पर इस कदर अच्छी रोशनी डालने के लिए। मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। और नाजरीन, इस मैसेज के साथ कि हैरत है कि तालीम और तरक्की में है पीछे, हैरत है कि तालीम और तरक्की में है पीछे जिस कौम का आगाज ही इकरा से हुआ था। आप वो लोग हैं, खास तौर पे, आम तौर पे तमाम हिंदुस्तान से मेरा तखातुब है,
اور خاص طور پہ مسلمان بچے، ان کے ماں باپ، اسکول میں پڑھانے والے ٹیچرس، ٹرسٹی، اسکول چلانے والے لوگ، ادارے چلانے والے لوگ، میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ زندگی کے کسی بھی شعبے میں لاپرواہی برتیں، لیکن تعلیم کے شعبے سے جڑے ہوئے لوگوں، آپ کو اللہ کا واسطہ، ذرا سی آپ کی لاپرواہی آنے والی نسل کو تباہ اور برباد کر سکتی ہے۔ آنے والی نسل کی ذمہ داری آپ کے کاندھوں پر ہے۔ آپ صرف اور صرف سرو نہیں کر رہے ہیں، نوکری نہیں کر رہے ہیں، دھندا نہیں کر رہے ہیں، بزنس نہیں کر رہے ہیں، بلکہ آپ کا پروفیشن اتنا نوبل ہے، اتنا نوبل ہے، اتنا پاک ہے کہ آپ کے کندھوں پہ ذمہ داری ہے کہ آنے والا ہندوستان کیسا ہو، آنے والے وقت میں آپ کا ملک کیسا ہو، اور یہ آنے والا وقت طے کرے گا کہ آپ نے اپنی ذمہ داری کتنی خوبی سے نبھائی یا کتنی خوبی سے نہیں نبھائی۔ آئیے ہم سب مل کے یہ تہیا کریں، ہم سب مل کے یہ طے کریں کہ ہم اپنے بچوں کو، ہم اپنے آنے والی نسلوں کو وہ تعلیم دیں گے جو ان کے دل و دماغ کو اچھے اور برے کی تمیز سکھا سکے، جو ان کے مستقبل کو بنا سکے۔ تب تک کے لیے آپ اپنے دوست دانش جاوید کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔